الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. I seek refuge with Allah from the rejected shaitan. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Allah is the light of the heavens and the earth. The example of His light is like a niche within which is a lamp. The lamp is within a glass, the glass as if it were a pearly white star, lit from the oil of a blessed olive tree. Neither of the east nor of the west, whose oil would almost glow even if untouched by fire. Light upon light, Allah guides to whom He wills. And Allah presents examples for the people, and Allah is knowing of all things. Such niches are in mosques, which Allah has ordered to be raised, and that His name be mentioned therein. Exalting Him within them in the morning and the evenings are men who neither commerce nor sale distracts from the remembrance of Allah and the performance of prayer and giving of zakah. They fear a day in which the hearts and eyes will fearfully turn about, that Allah may reward them according to the best of what they did and increase them with His bounty. And Allah gives provision to whom He wills without any account. Jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair, Brother Bilal. I now request Sister Hawa, daughter of Mr. U.T. Khadr and a student of Mr. Munawar Zama, to welcome the gathering. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, on this great occasion, I feel truly honored and privileged for this rare opportunity to stand before you all, wonderful audience, to quote a warm and loving welcome for this beautiful motivational session. With mic in my hand and emotions in my heart, I want to begin by thanking the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala for blessing me with such a great privilege to welcome you all wonderful people to this motivational session to be delivered by the world-renowned international motivational speaker, Sir Munawar Zama. In a short while from now, my happiness knows no bounds to see the ambitious youngsters of my own hometown, Mangalore, have gathered in such large numbers to listen to Zama sir. My dear brothers and sisters, the spark in your eyes, the passion in your heart clearly indicates that you have dreams and desires, and you all are determined to accomplish
your dreams and goals and make your parents feel proud of being the parent of such great children, such great achievers, and such great contributors to nation and the mankind. Ladies and gentlemen, Allah subhanahu wa ta'ala has blessed me with two wonderful eyes. With these two wonderful eyes, I can see many wonderful people. But my dear brothers and sisters, among you all wonderful people, I see two great individuals in this beautiful gathering. These two great individuals are my role models, as well as they have not only achieved success in their respective professions, but also have conquered the hearts of the countless number of the people across the nation. And they are none other than my father, Mr. U.T. Khadar, and my own mentor, Mr. Munawar Zamasa. For the world, Mr. U.T. Khadar is the Honorable Speaker of the Legislative Assembly of the Karnataka. But for me, he is my father, my beloved father, my loving father, my humble father, my simple father. The father who loves me more than I can ever imagine. The father who cares for me at the every moment of my life. The father who inspires me with his high thinking and simple living. I take this opportunity to thank my father for making me the Hafiza of the Holy Quran and for introducing me to the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala. Well, ladies and gentlemen, may I now talk about the great personality of this gathering, and he needs no introduction as his motivational videos spread across the world. His motivational talk changed the mind and hearts of millions of youngsters. Through his videos, we get to see the youngsters who were in not talking term with their parents have started loving their parents. The youngsters who were using drugs and have put their parents in depression have slowly started realizing the greatness of their lives, the greatness of their parents, and the greatness of Allah subhanahu wa ta'ala. The youngsters who were being rough towards their parents have started loving their parents. The youngsters who were not on speaking terms with their parents have started getting closer to their parents. The youngsters who were abusing their parents have started talking to their parents with utmost respect and love. Having listened to the lectures of Munawar Zama, the students who had no dreams are ambitious now. The students who had no interest in their studies are studious now. The students who were hesitant are confident now. The students who were depressed are hopeful now. What else he could do for the nation? What else he could do for the parents? What else he could do for the youngsters? He has done beyond our expectation. Hats off to his dedication and determination. Ladies and gentlemen, he is the one and only, the nation's pride, Mr. Munawar Zama. And I'm so fortunate to be a student to a such great teacher. And I once again thank my father for introducing me to such a visionary teacher, and more importantly, for letting me attend his revolutionary one-month personality development workshop at Metropolis Hotel in Hyderabad. And I'm looking forward to hear the words of wisdom from the teacher, the trainer, the motivator, the mentor, Mr.
Munawwar Zama sir. Thank you. Assalamu alaikum. To give you a small brief of our organization and for the reason we've all gathered here today, I call upon Brother Rizwan to deliver the keynote address. Indina Kendriya Vishya Youth Mattu Parents Ottinge Samvada Idakkagi Nammondige Expert Avaridare Adara Munche Yavvana Vembudu Jeevanadalli Namage Siguvantaha Ondu Golden Period Agide Bahusha Namma Hiriyaru Heludanna Naavu Kelabodu Nanna Yavvanadalli Nanu Ee Kelasa Madiddene Endu Charitreya Dikkannu Badalayisida Mahapurusharu Krantiya Dulebbisida Krantikarigalu ಅಕ್ರಮದ ವಿರುದ್ಧ ಅನ್ಯಾಯದ ವಿರುದ್ಧ ಹೋರಾಡಿದ ಅದೆಷ್ಟೋ ಮಹಾಪುರುಷರುಗಳು ಯುವಕರಾಗಿದ್ದರು ಪ್ರವಾದಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮರು ಈಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮರು ಮೂಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಮರು ಇವರೆಲ್ಲರೂ ಯುವಕರಾಗಿದ್ದಾಗ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನೇ ಮಾಡಿದ್ದರು ಬಸವಣ್ಣನವರು ನಾರಾಯಣಗುರು ಸುಭಾಷ್ ಚಂದ್ರ ಬೋಸ್ ಎಲ್ಲರೂ ಯುವಕರಾಗಿದ್ದಾಗಲೇ ಕ್ರಾಂತಿಯನ್ನು ಮಾಡಿದವರು ವೈಜ್ಞಾನಿಕ ಸಾಮಾಜಿಕ ಬದಲಾವಣೆಗಳಲ್ಲಿ ಯುವಕರ ಪಾತ್ರ ಬಹು ದೊಡ್ಡದಾಗಿದೆ ವೇದ ಪುರಾಣಗಳಲ್ಲಿಯೂ ಬೈಬಲ್ ಕುರ್ಆನ್ನಲ್ಲಿಯೂ ಯುವಕರಿಗೆ ಬಹಳಷ್ಟು ಮಹತ್ವವನ್ನು ನೀಡಿದೆ ಯೌವನದಲ್ಲಿ ಸರಿಯಾದ ದಿಕ್ಕಿನಲ್ಲಿ ಯುವಕರು ಸಾಗಿದರೆ ಸಮಾಜದ ಹೀರೋಗಳಾಗುತ್ತೇವೆ ಅದೇ ರೀತಿ ದಿಕ್ಕು ತಪ್ಪಿದಲ್ಲಿ ಇವರೇ ಸಮಾಜದ ಕಂಟಕರವೂ ಆಗುತ್ತೇವೆ ನಾವು ಹಿಟ್ಲರ್ ಎಂಬ ಮಹಾಕ್ರೂರಿಯನ್ನು ನಾವು ಭೂಲೋಕ ನೋಡಿದೆ ಆದರೆ ಹಿಟ್ಲರ್ನ ಕ್ರೂರಕ್ಕೆ ಕಾರಣ ಆತನ ಮನೆಯ ವಾತಾವರಣವಾಗಿತ್ತು ಆತನ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆತನ ಮಲತಾಯಿ ಅತ್ಯಂತ ಕ್ರೂರಿಯಾಗಿದ್ದರು ಮಾತು ಮಾತಿಗೂ ಆತನ ಮೇಲೆ ಹಿಟ್ಲರ್ನ ಮೇಲೆ ಅನ್ಯಾಯ ಮಾಡಿ ಹಿಂಸೆ ಮಾಡುತ್ತಿದ್ದರು ಅದನ್ನೇ ತನಗೆ ಅಡಾಪ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಹಿಟ್ಲರ್ ಎಂಬ ದೊಡ್ಡ ಕ್ರೂರಿಯನ್ನೇ ಸಮಾಜ ನೋಡಲು ಸಾಧ್ಯವಾಯಿತು ತಂದೆ ತಾಯಿಯು ತನ್ನ ಮಕ್ಕಳಿಗೆ ನೀಡುವ ಅತಿ ದೊಡ್ಡ ಉಡುಗೊರೆ ಗಿಫ್ಟ್ ಏನಂತ ಹೇಳಿದರೆ ಅದು ಉತ್ತಮ ಶಿಕ್ಷಣ ಮತ್ತು ಉತ್ತಮ ಗುಣನಡತೆಯಾಗಿದೆ ಎಂದು ಪ್ರವಾದಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮರು ನಮಗೆ ತಿಳಿಸಿರುವರು ನೀವು 100 ಯುವಕರನ್ನು ನೀಡಿ ನಾನು ಉತ್ತಮ ದೇಶವನ್ನು ನೀಡುತ್ತೇನೆ ಎಂದು ಸ್ವಾಮಿ ವಿವೇಕಾನಂದರು ನಮಗೆ ತಿಳಿಸಿರುವರು ಡ್ರಗ್ಸ್ ವಿರುದ್ಧ ಮಂಗಳೂರಿನಲ್ಲಿ ಹಿಂದೆಂದಿಯೂ ಕಾಣದಂತಹ ಅತಿದೊಡ್ಡ ಕ್ರಾಂತಿಯು ಕಾಣಲು ಸಾಧ್ಯವಾಯಿತು ಪೊಲೀಸ್ ಇಲಾಖೆಯಿಂದಲೂ ಚುರುಕಾದ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳು ನಾವು ಕಾಣಲು ಸಿಗುತ್ತೇವೆ ಇಂದು ಈ ಡ್ರಗ್ಸ್ನ ವಿರುದ್ಧ ನಾವು ಹೋರಾಡದಿದ್ದರೆ ಮುಂದಿನ ಪೀಳಿಗೆಗೆ ನಮ್ಮ ಮನೆ ಬಾಗಿಲಿಗೆ ಬಂದು ಮುಟ್ಟುವುದು ಖಂಡಿತವಾಗಿದೆ ಇಂದು ಬಹಳ ಉಚಿತವಾಗಿ ಬಹಳ ಸರಳವಾಗಿ ಯಾವುದಾದರೂ ವಸ್ತು ಸಿಗುತ್ತಾದರೆ ಅದು ಡ್ರಗ್ಸ್ ಆಗಿದೆ ಒಬ್ಬನು ಒಳ್ಳೆಯದಾಗಬೇಕಾದರೆ ಆತನಿಗೆ ಹಲವಾರು ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಮಾಡಬೇಕು ಕೆಟ್ಟದಾಗಬೇಕಾದರೆ ಒಂದು ಚಟ ಮಾತ್ರ ಸಾಕು ವಾಕೃದ ಅಲ್ಹಮ್ದುಲಿಲ್ಲಾಹಿ ರಬ್ಬಿಲ್ ಆಲಮೀನ್ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ರಹ್ಮತುಲ್ಲಾಹಿ ವಬರಕಾತ್ ಐ ರಿಕ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಯುಟಿ ಖಾದರ್ ಟು ಸ್ಪೀಕ್ ಅ ಫ್ಯೂ ವರ್ಡ್ಸ್ ಅಬೌಟ್ ದಿಸ್ ಇವೆಂಟ್ ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಮ್ ಸಾಮಾಜಿಕವಾಗಿಯೂ ಧಾರ್ಮಿಕವಾಗಿಯೂ ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ ತನ್ನ ಸೇವೆಯನ್ನು ಸಮಾಜಕ್ಕೆ ಅರ್ಪಿಸ್ತಿರುವಂತಹ HIF ಸಂಸ್ಥೆ ವತಿಯಿಂದ ಏರ್ಪಡಿಸಲ್ಪಟ್ಟಂತಹ ಐತಿಹಾಸಿಕವಾದ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಬಹುಶಃ ಇವತ್ತು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಮೌಲ್ಯಗಳಿಗೆ ಮತ್ತು ಮಾನವೀಯ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟ ಹಾಗೆ ಪ್ರೇರಣೆಯ ಮಾತನ್ನಾಡುವಂತಹ ಮೋಟಿವೇಶನ್ ಸ್ಪೀಕರ್ ನಮ್ಮ ಆತ್ಮೀಯರು ಸನ್ಮಿತರಾದಂತಹ ಮುನ್ನುವರ್ ಜಾಮರವರ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮವನ್ನು ಏರ್ಪಡಿಸಿದ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ನಾನು ಬಹುಶಃ HIF ಅಧ್ಯಕ್ಷರು ಇದಕ್ಕೆ ಸಹಕಾರ ಕೊಟ್ಟಂಥ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ಕೂಡ ಇಡೀ ನಮ್ಮ ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆ ಕರಾವಳಿ ಜನತೆಯ ಪರವಾಗಿ ವಿಶೇಷವಾದ ಅಭಿನಂದನೆ ಶುಭಾಶಯ ಸಲ್ಲಿಸಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸ್ತೇನೆ ಬಹುಶಃ ನಿಮ್ಮ ಈ ಒಂದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಭವಿಷ್ಯ ದಿನಗಳಲ್ಲಿ ಕರಾವಳಿ ಮತ್ತು ದಕ್ಷಿಣ ಕನ್ನಡ ಜಿಲ್ಲೆಯ ಪ್ರದೇಶದಲ್ಲಿ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಮಗು ಮತ್ತು ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಹೆತ್ತವರು ಕೂಡ ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷದ ವ್ಯಕ್ತಿತ್ವ ಮತ್ತು ಜೀವನ ಸಾಗಿದ ಅವಕಾಶ ಕಲ್ಪನೆ ಆಗ್ತದೆ ಎಂದು ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸ್ತೇನೆ ಬಹುಶಃ ನಾನು ಜಾಸ್ತಿ ಹೆಚ್ಚೇನು ಮಾತಾಡದೆ ಯಾಕೆಂದರೆ ಮುನವಾಜ್ ಅಮರ ಮಾತನ್ನು ಕೇಳಲಿಕ್ಕೆ ತಾವು ಇದು ಬಂದಿದ್ದೀರಿ ಐ ಆಮ್ ನಾಟ್ ಸಪೋಸ್ ಟು ಸ್ಪೀಕ್ ಸ್ಪೀಕರ್ ಶುಡ್ ಗಿವ್ ಆನ್ ಅಪರ್ಚುನಿಟಿ ಫಾರ್ ಅದರ್ಸ್ ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಾನು ದೀರ್ಘವಾಗಿ ನಾನು ಇವತ್ತು ಮಾತಾಡದೆ ನಿಮ್ಮ ಶುಭಾಶಯನ ಇವತ್ತು ಸಲ್ಲಿಸಿಕೊಂಡು ಬಹುಶಃ ಮುನವರ್ ಜಾಮ ಇವತ್ತು ಅತ್ಯುತ್ತಮವಾಗಿ ಮೋಟಿವೇಶನ್ ಇವತ್ತು ಮಾತನಾಡಿಕೊಂಡು ಈ ದೇಶ ಮತ್ತು ಅಂತಾರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಮಟ್ಟದ ಹೆಸರನ್ನು ಇವತ್ತು ಖ್ಯಾತಿಯನ್ನು ಇವತ್ತು ಪಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ನನಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷ ಅವರ ಮಾತನ್ನು ಬಹುಶಃ ಈ ಪ್ರದೇಶದ ಎಲ್ಲ ಜನಕ್ಕೆ ಸಿಕ್ಕುವಂಥ ಅವಕಾಶ ಖಂಡಿತವಾಗಿ ಇವತ್ತು ಆಗ್ತದೆ HIF ಸಂಸ್ಥೆ ನಿಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಅತ್ಯುತ್ತಮವಾದ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳು ಇನ್ನಷ್ಟು ಮುಂದೆ ತೆಗೆದುಕೊಂಡು ಹೋಗೋ ಅವಕಾಶ ಆಗಲಿ ನಿಮ್ಮ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಹೇಳಬೇಕಾದ್ರೆ ಭಾಳಷ್ಟಿದೆ
ಬಹುಶಃ ಮುಂದಿನ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಹೇಳ್ಬೋದು. ನನಗೆ ಅತ್ಯಂತ ಸಂತೋಷ ನೀವು ಅಸೈಗೋಲಿಯಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ಆ ಒಂದು ಶೈಕ್ಷಣಿಕ ಧಾರ್ಮಿಕ ಸಂಸ್ಥೆ ಅಂತ ಇವತ್ತು ಪ್ರಾರಂಭ ಮಾಡ್ತಿದ್ದೀರಿ. ನಾನೊಬ್ಬ ಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ಒಬ್ಬ ಸೋದರನಾಗಿ ಯಾವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಹಕಾರ ನನ್ನಿಂದ ಬೇಕು, ನನ್ನ ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಸಹಕಾರ ನಿಮ್ಮ ಸಂಸ್ಥೆಗೆ ನಾನು ಕೊಡ್ತೇನೆ ಅಂತ ಕೂಡ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ನಾನು ಇವತ್ತು ಬಯಸ್ತೇನೆ. ಸೊ ಆನ್ ಬಿಹಾಫ್ ಆಫ್ ದಿ ಪೀಪಲ್ ಆಫ್ ಕೋಸ್ಟಲ್ ಕರ್ನಾಟಕ, ಐ ವೆಲ್ಕಮ್ ದಿ ಇಂಟರ್ನ್ಯಾಷನಲ್ ಮೋಟಿವೇಷನ್ ಸ್ಪೀಕರ್ ಮೈ ಫ್ರೆಂಡ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ ಫಾರ್ ದಿಸ್ ಮೋಟಿವೇಷನ್ ಸ್ಪೀಕ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಕಾಂಗ್ರ್ಯಾಚುಲೇಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ದಿ HIF ಚೇರ್ಮನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ ದಿ ಫೆಲೋ ಮೆಂಬರ್ಸ್ ಹೂ ಸಪೋರ್ಟೆಡ್ ದಿಸ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಆಮ್ ಶ್ಯೂರ್ ದಿಸ್ ಸ್ಪೀಚ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದಿಸ್ ಟಾಕ್ ಬೈ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ ಟು ದಿ ಆಲ್ ಯಂಗ್ಸ್ಟರ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಪೇರೆಂಟ್ಸ್ ವಿಲ್ ಮೇಕ್ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಿಫೈ ಆಫ್ ದಿ ಆಲ್ ದಿ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಯಂಗ್ಸ್ಟರ್ಸ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ಸೊಸೈಟಿ ಫಾರ್ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿ ದೇ ಕ್ಯಾನ್ ಅಡಾಪ್ಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ದೇ ಕ್ಯಾನ್ ಕಮ್ ಫಾರ್ವರ್ಡ್. ಸೊ ರಿಗಾರ್ಡಿಂಗ್ ಮುಜಾಫರ್ ಜಾಮಾ ಐ ನಾಟ್ ಸೇ ಎನಿಥಿಂಗ್. ಐ ಥಿಂಕ್ ಮಿಸ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಯು ನೋನ್ ಈಚ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿ ನೋ ಹಿಮ್ ವೆರಿ ವೆಲ್. ಸೊ ದಿ ಬೆಸ್ಟ್ ಪಾರ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಇಸ್ ಸಕ್ಸಸ್. ಐ ಲೈಕ್ ಟು ಸೇ ಮನಿಯಾಜ್ ಇಸ್ ಮೈ ಕ್ಲಾಸ್ಮೇಟ್, ವಿಶ್ ಟು ಪ್ಲೇ ಟುಗೆದರ್. ಸೊ ಹೌ ದ ಬೆಸ್ಟ್ ಸಕ್ಸಸ್ ಆಫ್ ದ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ವಾಸ್ ವೆನ್ ಐ ಹವ್ ಕಮ್ ಮೆನಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಸ್ ಟು TMFI ದ ರೋಡ್ ವಾಸ್ ನೆವರ್ ಬ್ಲಾಕ್ಡ್. ಬಟ್ ಟುಡೇ ವೆನ್ ಐ ಕೇಮ್ 15 minutes ದ ರೋಡ್ ವಾಸ್ ಬ್ಲಾಕ್ಡ್. ದಟ್ ಇಸ್ ದ ಸಕ್ಸಸ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಬೈ ಆರ್ಗನೈಸ್ ಬೈ HIF ಫಾರ್ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್ ದ ವೆಹಿಕಲ್ಸ್ ಆರ್ ಕಮಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಸೈಡ್ ಓನ್ಲಿ. ಸೊ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಥ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ಎವ್ರಿ ಒನ್, ಈಚ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿ ಒನ್. ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಒನ್ಸ್ ಅಗೇನ್ ಥ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ಅವರ್ ಮೈ ಬ್ರದರ್ಲಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಅವರ್ ಫ್ರೆಂಡ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಅವರ್ ಗೈಡ್ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ ಫಾರ್ ಕಮಿಂಗ್ ದಿಸ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್. ಇವನ್ ಐ ಆಮ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಟು ಸೇ ದಟ್ ಮೈ ಡಾಟರ್ ಆಲ್ಸೋ ಹ್ಯಾಡ್ ಗಾನ್ ಫಾರ್ 1 month ಟ್ರೈನಿಂಗ್ ಇನ್ ಹೈದರಾಬಾದ್ ಅಂಡರ್ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ. ವಿ ದೇ ಹ್ಯಾವ್ ಇನ್ಕ್ರೀಸ್ ದೇರ್ ಪರ್ಸನಾಲಿಟಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಸ್ ಅ ಇಂಡಿವಿಜುವಲ್ ಕೆಪಾಸಿಟಿ ಹೌ ದೇ ಕ್ಯಾನ್ ವರ್ಕ್ ಸೋಷಲಿ, ರಿಲಿಜಿಯಸ್ಲಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಅಕಾಡೆಮಿಕಲಿ. ಆ್ಯಂಡ್ ಅಗೇನ್ ಐ ವೆಲ್ಕಮ್ ಅವರ್ ಬಿಗ್ಗೆಸ್ಟ್ ಸಪೋರ್ಟರ್ ಆಫ್ ಮುನವರ್ ಜಾಮಾ ಟೀಮ್ ಮಿಸ್ಟರ್ ಅಶ್ರಫ್ ಫ್ರಮ್ ಐ ಟು ಟೆಲ್ ಇಮ್ ಈಸ್ ಅ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮ್ಯಾನ್ ಬಾಂಬೆ, ಈಸ್ ಅ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಫ್ರಮ್ ಹೈದರಾಬಾದ್ ಹುಬ್ಳಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿವೇರ್. ಸೊ ಆಲ್ರೌಂಡರ್ ಅಶ್ರಫ್ ಸರ್ ಹೆಸ್ ಕಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ವೆಲ್ಕಮ್ ಹಿಮ್ ಆಲ್ಸೋ ಆನ್ ಈಚ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಎವ್ರಿ ಒನ್. ಸೊ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನನ್ನ ವಿಶೇಷ ಶುಭಾಶಯ ನಾನು ಇವತ್ತು ಸಲ್ಲಿಸಿಕೊಂಡು ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಅತ್ಯುತ್ತಮವಾದ ಸಮಾಜ ನಿರ್ಮಾಣಕ್ಕಾಗಿ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೂಡ ಪಣ ತೊಡುವಂಥ ಕೆಲಸ ಇವತ್ತು ಮಾಡುವ ದ್ವೇಷಮುಕ್ತವಾದ ಮತ್ತು ದುಶ್ಚಟಮುಕ್ತವಾದ ಸಮಾಜ ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುಂದೆ ಮುಂದೆ ಹೋಗುವ. ನಾವು ಮುಂದೆ ಹೋಗುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಯಾರು ಹಿಂದೆ ಉಳಿದಿದ್ದಾರೆ ಅವರ ಕೈ ಹಿಡಿದು ಮುಂದೆ ತೆಗೆಕೊಂಡು ಜವಾಬ್ದಾರಿ ನಾವು ಹಮ್ಮಿಕೊಳ್ಳುವಂತ ಹೇಳಿ ಕೊಳ್ತಾ ಮತ್ತೊಮ್ಮೆ ನಿಮಗೆ ನನ್ನ ಶುಭಾಶಯ ಸಲ್ಲಿಸಿ ಬಹುಶಃ ಕಡೆಯದಾಗಿ ಬಹುಶಃ ನನಗೆ ನೀವೆಲ್ಲ ದೂವಾ ಮಾಡಿ ಆಶೀರ್ವಾದ ಮಾಡಿ ಸಹಕಾರ ಕೊಟ್ಟು ಈ ರಾಜ್ಯದ ಶಾಸಕನಾಗಿ ಮಾತ್ರಲ್ಲ ಮಂತ್ರಿಯಾಗಿ ಮಾತ್ರಲ್ಲ ಸ್ಪೀಕರ್ ಸಭಾ ಕೂತ್ಕೊಳಿಸಿದಿರಿ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೆ ನನ್ನ ವಿಶೇಷವಾದ ಧನ್ಯವಾದ ನಾನು ಯಾವಾಗಲೂ ಕೂಡ ಸಲ್ಲಿಸಿಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ದೂವಾ ನಾನು ಕೇಳಿಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮ ಸೇವೆ ಮಾಡಲು ನಾನು ಯಾವಾಗಲೂ ಕೂಡ ಸಾಧ ಸಿದ್ಧನಂತ ಹೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತಾ ನನ್ನ ಎರಡು ಮಾತು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ. ಅಸ್ಸಲಾಮು ಅಲೈಕುಂ ರಹಮತ್ತುಲ್ಲಾಹಿ ಬರಕಾತ್. ಇನ್ನಿತೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಸಹೋದರಿಗೆ ನಮಸ್ಕಾರಗಳು. ಟುಡೇ we have gathered here to listen to a motivational talk by Mr. Munawar Zamaa for our youth. So without further ado, I request him to please take the stage. Allah subhanahu wa ta'ala for blessing me with this splendid opportunity to stand before you wonderful people of this wonderful city, mashallah. And I also thank HIF organization which has 10 years of experience, mashallah. I have spoken to almost all the members of this great organization. I visited Mangalore a couple of times. Last year, I had a chance to visit this beautiful city. And I interacted and I got to know the activities being rendered by HIF India. And I was very much inspired. And I'm inspired, and I have two reasons for that. The reason one, it's a wonderful job they are doing. And the reason two, I have seen all the youngsters, mashallah, gathered. It's very seldom I get to see the youngsters getting involved in such wonderful activity, and they are doing wonderfully well, mashallah. And I beseech Allah subhanahu wa ta'ala to bless this organization with a lot of success today and in the coming days, inshallah. A big round of applause for the wonderful activities being imparted, rather being rendered by this great NGO, and which has lots of objectives, inshallah. In the coming days, you will get to know a lot about the objectives
and the aims and objectives of HIF India, inshallah. And today is the very special day because I have got opportunity to deliver lectures not only in India but also in Saudi Arabia, in Qatar, in many African countries, and about 15 cities in the United Kingdom as well. But today is the very special day because I'm delivering this talk in presence of not only the wonderful youngsters, their parents. Today we have a great personality of Mangalore, and he is none other than the honorable speaker of the Karnataka Legislative Assembly, that is Mr. Yuti Khadar. The son of the Mangalore has, mashallah, created a history. It's not easy to reach the chair which he has occupied, mashallah. I wish a very, very best of luck for him. And I would ask you all wonderful people, you have wonderful opportunity today to give him a standing ovation with warm round of applauses, mashallah. The son of this great city has done a miracle, has done a history, has made a history, mashallah, by becoming the honorable speaker of the Karnataka Legislative Assembly. He is a big inspiration for all the youngsters here, mashallah. And he has achieved with his simplicity. Thank you so very much. Please be seated. I will, inshallah, deliver a talk, and I have wonderful messages for you. But let me bring it to your kind notice. Many people dream to do wonders in their lives, to reach the pinnacle of success in their lives. But hardly a few people succeed in achieving their dreams and goals. But today's chief guest, honorable speaker, mashallah, he has fulfilled his dream and he has reached the pinnacle of success, mashallah, the apex of success, the culmination of success. And many of you already know, but I take this opportunity to emphasize that he is a very humble and very simple man. I have traveled across the nation. I have trained over 3 lakh individuals, and I've been to many places. I have met many politicians. Among many politicians, with firm assurance, I can say he is one of the very humble politicians of this great nation. And he has that qualities. If I have that qualities, if you have that qualities, the qualities our speaker has, then I have firm confidence we will also, inshallah, do wonders in our life. Well, I come to the motivational talk today, and I am so thankful to HIF India for giving me this great opportunity to interact with the youngsters. I can see many school-going children and many girls and their parents. Well, I begin my talk today with a very simple question, and my question goes to all the school students and college students, the boys and girls. And I really appreciate if you answer my question. But before I put this question, I would like to know how many of you are school and college going students. I appreciate if you stand for a while so that I get to know the numbers. Would you please stand for a while so that I get to know that how many of you are students, how many of you are going to school, how many of you are going to colleges, how many of you are going to universities, mashallah. I can see lot many students, mashallah. And I have a very simple question to the future leaders of this nation, mashallah. Are you ready to answer my question? Over 1,500 students are present in this hall, and I have heard yes from only a few students. So I put this question again. Are you ready to answer my question? You know why we fail to achieve big things? We do not attempt to answer. This is one of the very big reasons why we do not achieve big things in our life.
because we are afraid of failure. What if I make a mistake? People may laugh at me. Believe me, by making mistakes, you get perfection, inshallah. You get to learn many things. So do not ever be afraid. You're not doing a sin. You're just making a mistake in your life. So never be afraid of making mistakes. I'm so very happy that your voice echoed, and I again want to feel that echo in this hall. Are you all ready to answer my simple question? That's wonderful, mashallah. But I have a couple of conditions. And before I put that condition, let me bring it to your kind notice that in the year 2010, I put this question to the IAS topper, Dr. Shah Faisal from Kashmir. He topped UPSC exam. Over 10 lakh students appeared for that very tough exam. And he cracked it. He just didn't crack, but he topped that. He was the topper of 2010. I put this question, very simple, very easy question. And I'm going to put that question tonight to the youngsters of this wonderful city, mashallah. And you all are excited and you are ready to answer. But I'm going to put certain conditions. And I put the condition to Dr. Shah Faisal as well. The condition number one, pay heed to me, please. Listen to me very attentively. The condition number one is you are supposed to answer my question with no second thought. What it means with no second thought. Be seated, please. You are supposed to answer my question with no second thought. What actually does it mean? It means that you should give an instant reply. For example, if I ask you your name, do you seek options to give your name or you answer instantly? Answer me, please. Would you say that, give me a second, I'll have a talk with my mom and get back to you, sir? Do you say that? If I ask you the name of your school, you say it very instantly. In such pace, you are supposed to answer my question. If you take even half a second, though you answer it correctly, I regard it incorrect. Though you give me the right answer, but if you take even half a second, I regard it incorrect, because you have already been given a condition to answer my question with no second thought. And the second condition, you're not supposed to ask me to repeat the question, because you get time and you think and you answer. So you have no such opportunity to say, sorry, sir, I didn't hear you. Would you repeat? I appreciate. You're not supposed to say this. Are you ready now? How many conditions have been put now? Answer me, please. What is the first condition? With no second thought. And what is the second condition? Yes, please. You should not ask me to repeat the question. Are you ready now? Yes. Stand for a while, please, so that you get that warmth and energy and enthusiasm. Let me see who is that genius who would answer this very simple question, which was put to IAS topper in 2010. I'm not going to repeat this question, and the question goes now. Still, many students or parents, they are talking, they are disturbing, in fact. Wonderful. Pin drop silence. Very good. And the question goes now. Say it very loudly. How many alphabets does English language have? Same was the answer given by Dr. Shah Faisal, but the student sitting in
the auditorium, India Islamic Cultural Center, they already knew because they were taught. They said wrong answer, and Dr. Shah Faisal was surprised and he was looking at me. 26, maine to sahi kaha na sir. I said, no, it was a wrong answer. 26 are not the alphabets. 26 are the letters. English language has only one alphabet. My question was, how many alphabets does English language have? Angrezi zuban mein kitne alphabets hain? Answer kya hona chahiye? Ek hi alphabet. You have grandfather, grandmother, father, mother, brother and sister. Together, it is a family or families? Answer me, please. Together, it is a family means singular. The group of letters from A to Z is called an alphabet. Do you get it? So, aaj aapko kya message mila hai? There are many school toppers. Yahan bahut school toppers bhi ho sakte hain, college toppers bhi ho sakte hain. You may have passed with distinction and scored 100 out of 100 in even in English, in maths and many subjects. But today from this auditorium, what is your take home? Kya message lekar aap ghar ja rahe ho? Ki learning never ends. Learning never ends. If you are with a teacher, you learn many things, mashallah. Not with just Munawwar Zama. With any teacher, if you spend time with good people, if you spend time with teachers, if you spend time with scholars, you learn lot many things, mashallah. But you spend time with friends, and you spend time on Instagram, you spend time on social media, then you are going to get nothing in your life. You remain failure in your life. So I want you to spend time with good teachers, experienced teachers, energetic teachers, efficient teachers, knowledgeable teachers. Then inshallah, you are going to become an inspirational personality and a wonderful human being and a knowledgeable person as well, mashallah. Thank you very much. Be seated. तो आपका पहला जो टेक होम यहां से आप लेकर जा रहे हो वो क्या लेकर जा रहे हो कि लर्निंग नेवर एंड्स. यहां जितने लोग बैठे हैं उनके नॉलेज में भी इजाफा हुआ है. दे हैव इंक्रीज द नॉलेज दैट 26 अल्फाबेट्स नहीं है, 26 लेटर्स हैं. बट माय टीचर्स ही टॉट मी दैट इंग्लिश लैंग्वेज हैज टू अल्फाबेट्स. वन इज लेटर अल्फाबेट, second is phonetic alphabet. Letter alphabet has 26 letters because a is a letter, b is a letter, c is a letter. This way letter alphabet has 26 letters and phonetic alphabet has 44 sounds. How many sounds? 44 sounds. Among 44 sounds there are 20 vowel sounds and 24 consonant sounds. A, E, I, O, U, ये वैल लेटर्स हैं, वैल साउंड्स नहीं है. ए ई आई ओ यू सब जानते हैं ना, ये वैल लेटर्स हैं, ये वैल साउंड्स नहीं है. अदरवाइज देर आर 20 वैल साउंड्स इन इंग्लिश लैंग्वेज एंड 24 कॉन्सनेंट साउंड्स. अब कॉन्सनेंट साउंड्स हमें क्यों सीखना चाहिए? फॉर एग्जाम्पल सी ए पी कैप एंड सी ए बी कैब, एंड इफ यू मेक देम प्लूरल सी ए पी एस, the S is pronounced as S, caps. And if you add S to C-A-B, cab, it becomes cabs. Z sound comes. Why? School going and college going children today have no knowledge of pronunciation today. Cap is ending in P sound. P is unvoiced consonant. Cab is ending in B sound. B is voiced consonant. अनवॉइस कॉन्सनेंट्स के बाद अगर एस आता है तो सा ही पढ़ेंगे, वॉइस कॉन्सनेंट के बाद एस आता है तो जा पढ़ा जाता है. बट एनी हाउ बहुत छोटे छोटे स्कूल के स्टूडेंट्स थे, सो दैट दे डिवेलप इंटरेस्ट इन प्रोनंसिएशन इन पब्लिक स्पीकिंग. सो आई पुट दिस स्मॉल क्वेश्चन आई गेव ए वेरी शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और डेमोन्स्ट्रेशन ऑन phonetics. And now I have
another question. I put this question, then I, inshallah, deliver a wonderful talk before you, students and parents, inshallah. Mere paas aur ek bahut zabardast question hai. Is hall mein, I can see about 1500 and more than 1500 students. Is here anybody who wishes to become an IAS officer? Anybody? One person, only one. And girls, anybody? Stand up, please. Think big, dream big, achieve big. Raise your hands, please. Anybody to become IAS officer? Yes. You may not have the dream today, but in future, inshallah, you develop the dream to crack the toughest exam in India, that is UPSC. Once the interview was being held and the aspirants were being interviewed, ek sawal pucha gaya, IAS officers jo bante hain, unko bahut tough questions puche jate hain. Aur wo questions bade interesting bhi hote hain, bade tough bhi hote hain, aur bade logical bhi hote hain. To main ek question aap sab se karunga aaj, phir inshallah, jiske liye aap sab log jama huye, motivational talk, us par main aaunga inshallah. आप लोग आंसर देने की कोशिश करें, आवाज में देने की कोशिश करें, या डर लगता है आपको कि गलती कहीं हो जाए तो लोग हंसेंगे, तो दिल ही दिल में आंसर जरूर देना सबने. जितने लोग बैठे हैं सब आईएएस एस्पिरेंट समझ लें थोड़ी देर के लिए. क्या इमेजिन कर सकते हैं आप लोग, ये दुनिया, इसमें जो चीजें बनी है ना, ये इमेजिनेशन से ही बनी है. इमेजिन करना, 2000 साल पहले जो हाथी हुआ करते थे, उनका जो लाइफस्टाइल था, आज भी उनका लाइफस्टाइल वैसा ही है. उनका कोई आधार कार्ड नहीं है, उनका कोई पासपोर्ट नहीं है, उनका कोई ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है. हैव यू एवर सीन एलिफेंट्स गोइंग टू स्कूल एंड लर्निंग द लेटर्स, लर्निंग मैथमेटिक्स, लर्निंग सोशल स्टडीज, एनीथिंग? नो, एनिमल्स नेवर गो टू स्कूल. The way they were living 1,000 years ago, 2,000 years ago, they have the same lifestyle even today in 2023. But in the last 100 years, in the last 10 years, we human beings have done wonders, mashallah. Kyun wonders hum log kar paaye aur animals nahi kar paaye? Kyunki insaan ko Allah ne sochne ki salahiyat di hai. Jo sochta hai, जो इमेजिन करता है, वही वंडर्स करता है. वरना फिर लेबर्स भी काम कर रहे हैं, साइंटिस्ट भी काम कर रहे हैं. व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द लेबर्स एंड द इंजीनियर्स, द लेबर्स एंड द डॉक्टर्स, द लेबर्स एंड द लीडर्स? क्या फर्क होता है लोगों में, साइंटिस्ट और लेबर में? साइंटिस्ट, अल्लाह ने जो तोहफा दिया है ना, दिमाग, ब्रेन, उसका पूरा इस्तेमाल करते हैं. वेयर एज many, many, many individuals today, we do not use this brain. This is the priceless gift from Allah subhanahu wa ta'ala. Aisa behtareen tohfa Allah ne aapko diya hai, aur humne aaj tak uske price ko samajh hi nahi paaye ki Allah ne humko kya cheez se nawaza hai. Aap koi deewane bande ko raaste pe, road par kabhi dekhein aur aap compare kar lein ki main kaisa hoon aur wo kaisa hai. वो दिमाग इस्तेमाल नहीं करता है तो वो पागल है, वो दीवाना है. आप दिमाग इस्तेमाल करते हैं तो आप होशियार हैं, आप बा अखलाक है. तो याद रखें, अल्लाह का जो तोहफा है, और बहुत से अल्लाह ने तोहफे दिए हैं, आँख दिए हैं, नाक दिए हैं, पैर दिए हैं, हाथ दिए हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें जानवर में भी तो हैं. इवन एनिमल्स, दे हैव आइज, दे हैव लेग्स, दे हैव हैंड्स, they have everything what you and I have. But what makes human beings special and extraordinary? Aapke paas jo hai wo sari cheeze hain animals mein hain. Mere aur aapke paas mein do pair hai, animals ke paas mein hai.
चलो रेस लगाते हैं, जीत किसकी होगी? Who will outrun? Of course, animals जीतेंगे. हम पानी में तैर तो सकते हैं, लेकिन क्या हम मछलियों से ज्यादा तेज तैर सकते हैं? No, we cannot. हम क्या आसमानों में, हवाओं में उड़ सकते हैं? No, we can't. क्या हम लोग एनिमल से फाइट कर सकते हैं? No, we can't. But still we are अशरफ. We are अशरफुल मखलूकात. Still we are blessed individuals. Why? Because Allah has blessed all of us with a wonderful gift. That is brain, mind. Allah ने जो दिया है वो आज के नौजवान बच्चे बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते हैं, इसको इस्तेमाल करना छोड़ दिए हैं. तो मैं आप सबसे कह रहा था, एक टॉपिक पर मैं बात कर रहा था कि IAS officers, IAS aspirants को क्वेश्चन पूछा जा रहा था. तो जितने लोगों ने इमेजिन किया, किसी इंसान ने परिंदों को उड़ते हुए देखा और देख देख कर बस खाली देखते रहे, लेकिन राइट ब्रदर्स ने कुछ खास नजर डाली तो आपने एक तोहफा दिया, गिफ्ट. वो क्या गिफ्ट इंसानों को मिला है बताएं? एरोप्लेन मिला है. हज पर जाना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल था. समंदर में जाते, कश्तियों में, कश्ती इजाद होने से पहले लोग पैदल जाते. आप लोग यंगस्टर्स, यू मे नॉट बी हैविंग दिस नॉलेज, आप लोग के इल्म में नहीं होगा. आज से 30 साल पहले जो भी हज पर जाते ना, तो पूरा खानदान रो पड़ता था, घर में एक मातम सा हो जाता था, क्योंकि वापस आने की कोई गारंटी नहीं होती थी. लोग पैदल जाया करते थे हज पर, 6-6 महीने लगते थे, रो रो कर जाया करते थे. आज हज को हंस हंस कर जा रहे हैं. क्यों? 3 घंटे में आप जिद्दा पहुंच जाओगे. यूटी खादर साहब कल सुबह में यहीं पर थे मैंगलोर में, शाम में सऊदी अरेबिया में थे, आज सुबह फिर मैंगलोर में है. तो ये जिसने भी एयरप्लेन बनाया है उसने गिफ्ट पूरे इंसानियत को दे दिया है. क्या मैं, मेरे अब्बू, मेरे दादा, मेरे नाना, क्या हमने कोई ऐसा गिफ्ट इंसानियत को दिया है या कभी हम देंगे इंशाअल्लाह? क्या हमारे पास ये सोच है, ये इमेजिनेशन है कि मैं कुछ ऐसा करूंगा जिसका फायदा पूरे इंसानियत को मिलेगा इंशाअल्लाह? ये पर्पस होना चाहिए लाइफ में. पहले की औरतें कपड़े धोया करती थी खूब. एक घर में 8-8, 10-10, 12-12 बच्चे हुआ करते थे पहले, खूब कपड़े धोया करती थी मां. कोई घर में मेड्स नहीं हुआ करते थे. वुमेन इन द पास्ट दे वर वेरी हार्ड वर्किंग, वेरी डेडिकेटेड एंड वेरी कमिटेड. दे डिड नॉट हैव मेड्स एट होम, दे डिड ऑल द जॉब एट होम. तो 12-12 लोगों के कपड़े एक औरत अपने हाथ से धो धो कर, इमेजिन करें कि वो माओं को हाथ में कितना पेन हुआ होता था. लेकिन किसी एक बंदे ने वॉशिंग मशीन बनाया, तो क्या वो वॉशिंग मशीन ने उसने अपने माँ को गिफ्ट दिया या पूरे माओ को गिफ्ट दिया उसने? उसने सिर्फ देश के नहीं, दुनिया के तमाम माओ को उसने गिफ्ट दिया. आज हमारे यंगस्टर्स अपनी खुद की माँ को गिफ्ट नहीं दे पा रहे, और देने वालों ने गिफ्ट दुनिया के पूरी माओ को दिया है. चूल्हों में बैठकर, अभी मेरा एक मदरसा जाना हुआ था, एक मुफ्ती साहब के भाई का एक्सीडेंट में डेथ हुआ था, कर्नाटका के बीदर के रिमोट एरियाज में. मैं गया, बूढ़ी माँ से मैं मिला वहाँ, उनके वालिद साहब से. तो मुफ्ती साहब बता रहे थे कि मेरी अम्मी ने 25 साल इस मदरसे में पूरे तलबा को रोटियाँ अपने हाथों से बनाकर खिलाई हैं, और लकड़ी के चूल्हों के ऊपर बनाकर हाथों से. वो धुआं जो होता है ना आँख में, जहाँ जाकर मेरी अम्मी की आँख डैमेज हो गई है, अब मेरी अम्मी देख नहीं सकती है. मदरसे के बच्चों को रोटियां खिला खिला कर चूल्हे पर उसकी जो आग होती है, धुआं होता है ना आंखों में जा जाकर, शी इज ऑलमोस्ट ब्लाइंड. लेकिन किसी ने गैस स्टव इन्वेंट किया है, तो जिसने भी गैस स्टव इन्वेंट किया है
क्या वो गैस स्टव उसने अपनी माँ को गिफ्ट दिया या पूरी दुनिया की माओं को गिफ्ट दिया उसने? आंसर मी, पूरी दुनिया के माओं को गिफ्ट दिया है। तो कुछ ऐसा कर दिखाना आपने जिंदगी में जो फायदा सिर्फ आपको आपके घर वालों को ना हो, फायदा दुनिया वालों को हो, इसका नाम है जिंदगी, इसका नाम है कामयाबी। कामयाबी प्यारे बच्चों, 10th में 90% ले आने से कामयाबी नहीं कहते हैं। आप IAS ऑफिसर बन जाए, मुनव्वर जमा के नजर में कामयाबी नहीं है, वो सिंपल एक अचीवमेंट है। आप कैसे अपनी जॉब करते हो, कितना इंसाफ करते हो, कैसा बिहेव करते हो गरीबों से, अमीरों से, सबके साथ में, आपका जब टेन्यूर हो जाएगा, आपका जॉब हो जाएगा, तब लोगों को पता चल जाएगा कि आप कामयाब IAS ऑफिसर थे या नहीं थे। तो ये जो एग्जाम में आप 99-100 मार्क्स ले आते हो और नीट एग्जाम क्रैक करते हो, JEE क्रैक करते हो, IAS क्रैक करते हो, इट इज जस्ट एन अचीवमेंट, नो सक्सेस, इट्स नॉट सक्सेस। कामयाबी इसको नहीं कहते हैं। कामयाबी किसको कहते हैं? आप काम कर रहे हो, फायदा दूसरों को पहुंच रहा है, फायदा सिर्फ आपको नहीं। अगर आपको फायदा पहुंच रहा है तो यू आर अ सेल्फिश इंडिविजुअल। आप वो काम करें, वो मुकाम पर पहुंचे जिससे आवाम को फायदा पहुंचे। ये आज का दूसरा मैसेज आप अपने घर ले जा रहे हो। अपना जो भी करियर बना रहे हो आप लाइफ में, फायदा किसको पहुंचना चाहिए? आंसर मी प्लीज, आवाम को, इंसानियत को, इंसानों को फायदा पहुंचना चाहिए। जब आप ऐसा काम कर रहे हो जिससे फायदा इंसानियत को पहुंच रहा है, जाहिर सी बात है उसके फ्रूट्स आप भी तो खाओगे। ये थॉट्स आपने डेवलप करना है इंशाअल्लाह। इफ यू थिंक बिग, बड़ा सोचेंगे आप तो अल्लाह के फैसले भी बहुत बड़े आएंगे। नियतों पर डिपेंड करता है। आप इस जमीन पर नियत करते हो तो आसमानों में अल्लाह प्रोग्रामिंग करता है कि ये बंदा बहुत बड़ी सोच रखने वाला है, लिहाजा मुझे इसको कामयाबियों से नवाजना है, अपॉर्चुनिटीज से नवाजना है। तो ये सोच बड़ी रखना है। बहरहाल मैं आप सबसे, आई रिक्वेस्ट यू ऑल वंडरफुल इंडिविजुअल्स फॉर ए वाइल, थोड़ी देर के लिए सब लोग IAS एस्पिरेंट्स बन जाएं। एस्पिरेंट यानी जो ख्वाहिश रखता है IAS ऑफिसर बनने की, क्या थोड़ी देर के लिए क्या आप सब लोग बनेंगे? आंसर मी प्लीज, जो फ्रंट रोज में बैठे हैं, क्या मैं आपसे एक्सपेक्ट कर सकता हूं कि कुछ देर के लिए स्पीकर साहब आप IAS एस्पिरेंट बन सकते हैं? माशाल्लाह, देखिए वो भी यस कह रहे हैं। तो यहां इस हॉल में कौन बैठे हैं? IAS एस्पिरेंट्स बैठे हैं। तो एक सवाल पूछा गया था, एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन कि अंधेरी रात थी, घना जंगल था और तूफान छाया हुआ था, खूब बारिश हो रही थी और आप कमरे में, जंगल में एक छोटा सा घर है और वो घर में आप तन्हा अकेले बैठे हैं। सिचुएशन क्या है? अंधेरी रात है, घना जंगल है और मौसलेदार बारिश, यानी इट्स रेनिंग वेरी वेरी हैवीली, और आप एक छोटे से घर में बैठे हुए हैं और रात का वक्त है, जानवरों का डर है दिल में। अचानक दरवाजा खुलता है, एक बहुत ही खूबसूरत लड़की आपके कमरे में दाखिल होती है, ऑल नेकेड विदाउट क्लोथ्स। तो आप क्या करोगे? यह क्वेश्चन पूछा गया था IAS ऑफिसर से। तन्हा है आप, कोई नहीं है, रात है, अंधेरी रात है, तूफानी रात है, आप अकेले हैं और एक बहुत ही खूबसूरत लड़की विथ नो क्लोथ्स, ऑल नेकेड, शी एंटर्स द रूम, व्हाट वुड यू डू? तो एक एस्पिरेंट ने कहा, उससे पहले आप भी जवाब दे लीजिए, देखे मैच होता है कि नहीं होता है। एक एस्पिरेंट ने कहा कि सर मैं उसको वापस भेज दूंगा, आई डू नॉट लेट हर कम इन। दूसरे एस्पिरेंट ने कहा,
कि मैं अपना चेहरा फेर लूंगा, ऐसा देख उसकी तरफ नहीं देखूंगा, मैं गुना नहीं करूंगा। तीसरा एस्पिरेंट ने कहा कि मेरी जैकेट उतार कर उसको पहना दूंगा। तो सब ने क्लैपिंग की है, आप लोग भी कीजिए। लेकिन तीनों को रिजेक्ट कर दिया गया, तीनों को रिजेक्ट कर दिया गया। चौथा एस्पिरेंट बैठा था, उसने कहा मैं उस लड़की को किस करूंगा, मैं उस लड़की को किस करूंगा। तो इंटरव्यूअर ने पूछा कि भाई क्यों, तो उस बंदे ने कहा आई अज्यूम दैट गर्ल अ 4 year ब्यूटीफुल गर्ल, एक 4 साल की छोटी लड़की है, मैं गया उसको गले लगाया, उसको किस किया, और ये जो मुंह फेरने वाला था, जो जैकेट देने वाला था, जो बाहर कर दिया, उनकी नीयत में खोट थी, वो एक जवान बच्ची को अज्यूम कर रहे थे। खूबसूरत लड़की कमरे में अकेले दाखिल हो रही है, तो आपकी जो नीयत है वो सोच कहाँ जा रही है आपकी, 17 years, 19 years, 21 years। तो यहाँ नीयतों पर फैसले होते हैं, इसमें आपके माइंड को पढ़ा जाता है, ऐसे क्वेश्चंस पूछते हैं, आपके कैरेक्टर को पहचान लेते हैं, आपके पर्सनैलिटी को पहचान लेते हैं, ऐसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक ब्रिटिशर ने स्वामी विवेकानंद जी से कहा कि व्हाई डोंट यू वेयर गुड क्लोथ्स, व्हाई डोंट यू वेयर गुड क्लोथ्स एंड लुक लाइक ए जेंटलमैन। तो स्वामी विवेकानंद जी ने बड़ा खूबसूरत आंसर दिया, इन योर कल्चर अ टेलर मेक्स वन जेंटलमैन, बट हियर इन इंडिया इन आवर कल्चर आवर कैरेक्टर मेक्स अस जेंटलमैन। हमारे देश में हमारे किरदार, हमारा कैरेक्टर बनाता है हमें जेंटलमैन, और आपके देश में एक ब्लेजर अगर कोई बन लिया, पहन लिया, तो उसको जेंटलमैन कहते हैं। कैरेक्टर बहुत बड़ी चीज होती है, तो आपने अपनी सोच को अच्छी बनाना है, सोच को पॉजिटिव बनाना है। चारों थे वहां पर, चारों डिफरेंट आंसर दिए। एक ने कहा मैं उसको दफा कर दूंगा, बाहर कर दूंगा, दूसरे ने कहा मैं चेहरा देखूंगा भी नहीं, गुनाह है, तीसरे ने कहा मैं जैकेट दूंगा, और चौथे ने कहा मैं लपेट लूंगा उसको जाकर। क्यों, वो अज्यूम क्या कर रहा है, एक छोटी सी लड़की है नेकेड विथ नो क्लोथ्स, तो वहीं पर पूरी दुनिया आउट हो जाती है। तो सोच को पाक रखना है, सोच को पॉजिटिव रखना है। तो ये जो तीसरी, ये जो थर्ड मैसेज मैंगलोर के यंगस्टर्स आज घर ले जा रहे हैं, अपने पेरेंट्स अगर पूछेंगे आपसे कि आज का लेक्चर से आपने क्या सीखा, कुछ बताएं, तो आपने कहना है कि लर्निंग नेवर एंड्स, हमेशा सीखते रहना है। यू आर द टॉपर ऑफ द स्कूल, यू आर टॉपर ऑफ द टाउन, यू आर टॉपर ऑफ द सिटी, you're topper of the state, you're topper of the nation, but never stop learning. Learning kabhi nahi chhodna hai aapne. Ye pehla message. Dusra message, aapne kya kehna hai apne parents ko? Ke kaam zindagi mein aisa karo, jiska fayda sirf aapko nahi, balki awam ko, insano ko, insaniyat ko mile fayda. Aur teesra take home, aapko kya mil raha hai? Answer me. अपनी नीयत, अपनी सोच को पाक बनाओ, पॉजिटिव रखो, माशाल्लाह। तो ये तीन चीज़ें आप लोग अपने घर ले जाइए, इंशाल्लाह बहुत कामयाबी मिल सकती है आपको। अभी मैं बड़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक के तरफ आ रहा हूँ, बिकॉज आई कैन सी मैनी स्कूल गोइंग चिल्ड्रन हियर, मैनी कॉलेज गोइंग स्टूडेंट्स हियर। आप मुझे कुछ क्वेश्चंस के आंसर्स क्विकली, जल्दी जल्दी देते जाइएगा, फिर मैं टॉपिक की तरफ भी जल्दी जल्दी बढ़ूंगा इंशाअल्लाह। पहला क्वेश्चन, एक बैट्समैन गलती करता है तो आउटपुट क्या होता है उसका, आंसर मी प्लीज। एक बैट्समैन गलती करता है तो उसका आउटकम क्या होता है, कैन एनीबॉडी आंसर? सिंपल, अब यहां से टफ क्वेश्चंस, लॉजिकल क्वेश्चंस नहीं पूछ रहा हूं मैं, ये कॉमन क्वेश्चंस है। If a batsman makes a mistake, what would be the outcome? He gets out. Simple. वो आउट हो जाता है, yes or no? एक डॉक्टर मिस्टेक करता है तो एक की जान चले जाती है, डॉक्टर साहब भी बैठे हुए यहां पर, ऑन्कोलॉजिस्ट है, आए हुए हैं। एक डॉक्टर मिस्टेक करता है तो आउटपुट क्या है, वर्स्ट आउटपुट क्या है, कि एक पेशेंट की डेथ हो जाती है।
आप बाइक पर जा रहे हो या कार आप चला रहे हो, आप मिस्टेक करते हो, वर्स्ट आउटपुट क्या होगा? आपकी जान जा सकती है, यस और नो? तो एक्सीडेंट, यू मीट विथ एन एक्सीडेंट एंड यू मे पॉसिबली डाई बिकॉज यू हैव मेड मिस्टेक. अब क्लासरूम में, इंडिया इज ए वेरी बिग नेशन, crores and crores of students, they get up early in the morning and they go to school, colleges and universities every day. Countless number of students, they wake up early in the morning and they go to school, and they are making many mistakes in the classroom. Mera jo lecture aap sunne wale ho na, aaj sab log shayad pehli baar sun rahe ho ye lecture. आज से पहले आपने ये लेक्चर किसी स्पीकर से नहीं सुना होगा, क्योंकि ये मेरे सेल्फ मेड आइडियाज हैं, ये मेरे खुद के आइडियाज हैं. क्लासरूम में अगर यहां पेरेंट्स है, रेज योर हैंड्स एंड आई अप्रिशिएट इफ यू स्टैंड फॉर ए वाइल. हरकत में बरकत, आप लोग खड़े रहें तो नींद भी नहीं आएगी. पेरेंट्स को नींद के आने के भी चांसेस होते हैं. पेरेंट्स भी माशाल्लाह, देखिए इतने नंबर्स है. Be seated. Big round of applause for their turn up tonight. MashaAllah. Be seated. आप लोग मेहनत जो कर रहे हो ना, in solitude, तन्हाई में अपने आप से, if you ever put this question in solitude, that why you are working very hard all through the day, पूरे दिन भर आप मेहनत करते हो, और एक माँ से पूछें कि सुबह से लेकर रात तक आप किचन में पड़ी रहती हैं, भाई क्यों, वाई, व्हाट वुड दे आंसर? मेरे बच्चों के लिए. हर बाप यही बोलता है कि मेरे बच्चों के लिए मैं मेहनत कर रहा हूं, मेरे बच्चों के लिए मैं मेहनत कर रही हूं. ऑल पेरेंट्स वुड कम अप विद दिस आंसर इफ दे एवर पुट दिस क्वेश्चन टू देमसेल्व्स, व्हाई दे आर वर्किंग, व्हाई दे आर गोइंग टू ऑफिस, व्हाई दे आर गोइंग आउट, व्हाई दे आर लिविंग होम्स एंड वर्किंग हार्ड in scorching sun. They come up with a very simple answer, they are doing for their children. Aur aap apne bachchon ko schools bhejte ho, colleges bhejte ho, universities bhejte ho, aur aap khush hai ki aapke bachcha school gaya hai, lekin jo 6 ghante aap 8 ghante aap school mein baithte ho, parents ko kya pata hai ki classroom ke kuch mistakes hote hain, उसको मैं मिस्टेक नहीं बल्कि एक्सीडेंट कहता हूं. क्लासरूम में एक्सीडेंट्स होते हैं. अगर आपको कॉल आता है कि आपके लड़के का एक्सीडेंट हुआ है, फिर तो उसी पल आप जीकर भी मर जाते हैं, आप होकर भी नहीं होते हैं, इतने टेंशन में आ जाते हो आप, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है. अगर आपको फोन पर कोई इतला करता है कि आपके लड़के का रोड पर एक्सीडेंट हुआ है, जान निकल आती है आपकी. वालिद ऑफिस में है, कोई बताए कि आपके लड़के का रोड पर एक्सीडेंट है, वो सीरियस है, ही गेट्स वरीड, परेशान हो जाता है बाप, क्योंकि उसका जो उसकी जो जान है ना, वो बच्चों के सीनों में अटकी हुई होती है. इतनी मोहब्बत करते हैं पेरेंट्स अपने बच्चों से. एक इतला मिलती है कि आपके बच्चे का एक्सीडेंट हो गया, परेशान हो जाते हैं. ऐसे क्लासरूम में कितने एक्सीडेंट्स होते हैं, शायद कोई टीचर, कोई लेक्चरर, कोई प्रोफेसर ने यह लेक्चर नहीं दिया होगा जो मैं आपको आज देने वाला हूं इस प्लेटफॉर्म से. बड़े गौर से सुनना आप सब लोग. सबसे पहली जो गलती है, बल्कि मैं उसको गलती नहीं एक्सीडेंट कहता हूं, क्लासरूम में टीचर लेक्चर दे रहा है, पढ़ा रहा है, तो आपकी पहली जिम्मेदारी, व्हाट इज योर फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी, व्हाट इज योर फर्स्ट जॉब, टू लुक एट योर टीचर. टीचर की तरफ आप देखें. ड्राइवर कार चला रहा है मैंगलूर से बेंगलूर, 400 किलोमीटर सपोज है, और आप बैठकर जा रहे हो, आप बॉस है एंड यू हैव योर ड्राइवर एंड ही इज ड्राइविंग 390 किलोमीटर्स, वो सेफ लेकर गया आपको, and you have only 10 kilometers left. Sirf 10 kilometer aur driver ko pahunchana hai aapko le aakar destination par,
और ड्राइवर आपकी तरफ देखकर कह रहा है कि सर 390 किलोमीटर्स मेरी नजर सड़क पर रोड पर थी, मैंने आउट ऑफ 400 390 मार्क्स मैंने ले आए, इसका मतलब अबव 98%, लेकिन लास्ट जो 10 किलोमीटर्स हैं मैं पीछे आपकी तरफ देखते हुए चलाना चाहता हूं, वुड यू अलो मी? तो आप क्या बोलोगे, पगला तो नहीं गए हो, मेरी तरफ तो कैसे देखकर चलाएगा, एक्सीडेंट हो जाएगा तेरा, तेरी नजर हमेशा सड़क पर रहना है। 400 किलोमीटर्स बेंगलुरु है, 399 किलोमीटर्स वो ड्राइवर आपका बिल्कुल सेफ चलाते हुए लेकर गया और वो आपसे कह रहा है कि सर बस 1 किलोमीटर में आंख बंद करके चलाऊंगा, वुड यू अलाउ? यू नेवर अलाउ योर ड्राइवर टू ड्राइव विथ आईज क्लोज्ड, आप कभी नहीं चाहेंगे। क्यों? आपको पता है अगर ड्राइवर आंख बंद करके गाड़ी चलाएगा तो एक्सीडेंट होगा और वर्स्ट आउटपुट एक्सीडेंट का क्या हो सकता है, मौत हो सकती है। एक ड्राइवर बेचारा जो 399, अगर हम लोग को 500 में 400 भी मार्क्स आते हैं तो हम लोग सेलिब्रेट करते हैं, 450 मार्क्स आए सेलिब्रेशन होता है, 490 आ जाए पूरे फैमिली में सेलिब्रेशन होता है, पूरे स्कूल में सेलिब्रेशन होता है, पूरे टाउन में सेलिब्रेशन होता है। ड्राइवर भी तो अचीव कर रहा है ना, कितनी दफा ड्राइवर सेफली ले जाता है स्कूल बस को और ऑफिसर्स को, लेकिन उसको कोई सर्टिफिकेट नहीं मिल रही है, कोई शाबाशी नहीं मिल रही है, कोई वाहवाही नहीं मिल रही है, बल्कि कह रहा है मैं 40 साल से गाड़ी चला रहा हूं, आधा किलोमीटर बस बेंगलुरु है, अब आधा किलोमीटर मैं आंख बंद करके चलाना चाहता हूं, वुड यू अलो? नो, यू नेवर अलो द ड्राइवर, यू वॉन्ट योर ड्राइवर टू फोकस ऑन द रोड। दिस वे आई वॉन्ट यू ऑल स्टूडेंट्स टू फोकस ऑन योर टीचर, आपकी नजर कहां होनी चाहिए, टीचर पर होनी चाहिए, लेकिन मेजॉरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स दे डू नॉट लुक एट द टीचर व्हेन द टीचर इज डिलीवरिंग अ लेक्चर, वहीं फेल हो गए वो लोग, वहीं एक्सीडेंट हुआ है वो लोग का। जब स्टूडेंट्स की नजर टीचर से हटती है तो क्या होता है बताएं सब लोग जोर से, एक्सीडेंट, क्या हो रहा है, एक्सीडेंट, और कैसा एक्सीडेंट, कोई साउंड नहीं आता है, कोई आवाज नहीं, कोई ब्लड नहीं, कोई पेन नहीं, लेकिन बाद में आपको पता चलेगा उस एक्सीडेंट का साइड इफेक्ट कैसा होने वाला है। आफ्टर 20-30 ईयर्स यू गेट टू नो, 30 साल पहले एक्सीडेंट हुआ है और आज कई लोग पछता रहे हैं, दोज हु आर इन 40s एंड 50s दे नो दैट हाउ दे मेट विथ एन एक्सीडेंट इन द क्लासरूम, ये पहला मिस्टेक करते हैं। विराट कोहली खेल रहा है और 1 लाख क्रिकेट के दीवाने स्टेडियम में बैठकर देख रहे हैं और अनुष्का भी बैठी हुई है, तो विराट कोहली की नजर अनुष्का अपने बेगम पर होनी चाहिए या फिर बॉलर पर होनी चाहिए, किस पर होनी चाहिए, बॉलर पर होनी चाहिए। अगर विराट कोहली ने सेंचुरी लगाना है 70-80-90 बॉल्स खेलकर, तो 90 बॉल्स फेस कर रहा है विराट कोहली, 90 बॉल्स, 1 लाख लोग बैठे हुए ऑडिटोरियम में या फिर ग्राउंड में और वो लोग चिल्ला रहे हैं, गा रहे हैं, क्रिटिसाइज कर रहे हैं, क्या क्या शोर शराबा कर रहे हैं, क्या विराट कोहली का फोकस कभी डिस्टर्ब होता है? कभी फोकस डिस्टर्ब नहीं होता है, क्यों? ही इज अ गोल ओरिएंटेड इंडिविजुअल, ही रिमेन्स फोकस्ड, उसकी नजर सिर्फ बॉलर पर होती है, बॉलर के हाथ पर होती है, हाथ के उंगलियों पर होती है, उंगलियों के हरकत पर होती है कि ये बाउंसर डाल रहा है, यॉर्कर डाल रहा है, स्लोवर वन डाल रहा है, इतनी नजर रखना पड़ता है तब जाकर विराट कोहली बनेंगे। आसान नहीं है, विराट कोहली को अप्रिशिएट करना बहुत आसान है लेकिन विराट कोहली बनना बहुत टफ है, उसके फोकस को सलाम करता हूं मैं। ये फोकस क्या स्टूडेंट्स करते हैं? विराट कोहली कामयाब क्यों हो रहा है? बिकॉज ऑफ द फोकस। 1 लाख लोग चिल्लाते हुए डिस्टर्ब नहीं कर पा रहे हैं, आप सिर्फ 25 बच्चों के साथ क्लासरूम में बैठकर डिस्टर्ब हो रहे हो, डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो, डिविएट हो रहे हो, सिर्फ 25 बच्चों में
और विराट कोहली को 100,000 लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं लेकिन उसको कोई असर नहीं हो रहा है उस पर, क्यों? बिकॉज ही रिमेन्स फोकस्ड, उसकी नजर बिल्कुल बॉलर के उंगलियों पर होती है। तो पहला जो मिस्टेक करते हैं जिसको मैं एक्सीडेंट कहता हूं वो है नजर, नजर जमाए रखना, टीचर पर आपकी नजर होना। व्हेन आई वाज लर्निंग इंग्लिश ग्रामर, आई स्टार्टेड एट द एज ऑफ 28, आई हैड पैशन फॉर द लैंग्वेज, आई वाज वर्किंग फॉर अ रेप्यूटेड हॉस्पिटल एंड आई हैड नो नॉलेज ऑफ इंग्लिश, आई हैड एंग्लोफोबिया, फियर ऑफ इंग्लिश लैंग्वेज, एंड आई यूज्ड टू गेट कॉल्स फ्रॉम वेरी रेप्यूटेड डॉक्टर्स एंड आई यूज्ड टू अवॉइड टेकिंग द कॉल्स बिकॉज आई डिड नॉट have that courage to speak in English language. In fact, I had no knowledge of that language. There I decided, I studied 12 years at school and 3 years at college. Despite spending 15 to 20 years, I'm not able to interact with doctors for 30 seconds on telephone in English language. Shame on me. Main apne aap se aise baat karta tha. There I decided, I have two options, या तो मैं शहर से गांव वापस चला जाऊं या फिर शहर में रहकर अंग्रेजी सीखूं। Then I decided to learn the language. While I was learning, I fell in love with the language. Youngsters, they fall in love. लेकिन उनका love जो होता है वो opposite sex पर होता है। Even I fell in love, but I fell in love with the language. That's why I have become a teacher and I have trained over 3 lakh individuals. And alhamdulillah, I have got an opportunity to train the family members of Imam-e-Haram as well, mashallah. Because I was very committed student. Mere aur teacher ke beech mein koi student aata, to main teacher ko aise dekhta. Idhar koi aa jata, phir to main aise dekhta. Main kabhi nahi chahta ki mere aur teacher ke beech mein koi aakar khade ho jaye. Itna involved hokar. 3 साल मैं अंग्रेजी सीखा, रात में 7 से 9 बजे, कभी 9 से 11 बजे, अलग अलग बैचेस हुआ करते थे। 3 साल में आई रिमेंबर आई नेवर यार्न्ड इन द क्लास, मैं कभी जमाई नहीं लिया, मुंह खोलकर जो जमाई लेते ना उसको यार्न कहते हैं इंग्लिश में, YAWN। आई नेवर यार्न्ड इन 3 years, आई डोंट रिमेंबर, आई माइट हैव यार्न्ड बट आई डू नॉट रिमेंबर इफ आई एवर यार्न्ड इन द क्लास। आई रिमेन वेरी एक्टिव and I remained very focused in the classroom. Bahut focused raha main. Aaj classroom ke mistakes par main lecture de raha hu aapke samne. Aap log jo classroom mein mistakes karte hain, jo parents ko nahi pata, teachers ko pata ho to teachers batate bhi nahi. Ye pehla mistake aapne nahi karna hai. Dusra jo mistake aap karte ho classroom mein, wo aap teacher ki taraf देखते जरूर हो लेकिन जो अल्लाह ने कान दिया है ना हमें उसका इस्तेमाल नहीं करते हैं। आप टीचर को सुन नहीं रहे होते हैं, टीचर को लगता ऐसा है कि वो स्टूडेंट मेरी तरफ देख रहा है। रैदर मेनी स्टूडेंट्स दे डिसीव टीचर्स पुटिंग देम इन सर्टन इंप्रेशन दैट दे आर लुकिंग एट यू, इट मीन्स दे आर लिसनिंग। नो, दे आर जस्ट लुकिंग बट दे आर नॉट लिसनिंग एट ऑल। आप सुन नहीं रहे होते हैं, आप सिर्फ देख रहे हो, आप बल्कि डिसीव कर रहे हो अपने टीचर को, आप धोखा दे रहे हो, एक्टिंग कर रहे हो। शाहरुख खान शर्मा जावे, दिलीप कुमार शर्मा जावे, ऐसे बैठकर लेक्चर टीचर की तरफ और टीचर खुश हो रहा है, अरे मेरी तरफ देख रहा है, कितना इंटरेस्टेड है ये, कितना पैशनेट है, लेकिन आप सुन ही नहीं रहे हो। अल्लाह ने जो दुकान दिए उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हो। तो 70% फिल्टर हो रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, आपको रोल मॉडल बनना है, आपको कामयाब बनना है, लेकिन 80% वहीं फिल्टर हो गए ना, जो देख नहीं रहे हैं वहीं आउट हो गए, कचरा निकल गया है। बहुत कम लोग बचते हैं, उन कम लोग में जो देख भी रहे और सुन भी रहे माशाल्लाह, वो भी एक मिस्टेक करते हैं, उनका भी एक्सीडेंट होता है। वो देख भी रहे हैं, वो सुन भी रहे हैं, लेकिन वो समझते नहीं है, जो अल्लाह ने दिमाग दिया है ना उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। माइंड ब्रेन जिसको कहते हैं, इसका यूज नहीं करता है स्टूडेंट, वो भी तीसरा मिस्टेक है, वो भी बहुत बड़ा एक्सीडेंट है। वहां एक मिस्टेक होता है,
बहुत कम होते हैं क्लासरूम में बच्चे बैठे हुए, वो देख भी रहे, वो सुन भी रहे, वो समझ भी रहे, फिर भी वो और एक मिस्टेक करते हैं। वो क्या मिस्टेक है? वो घर जाकर इंस्टाग्राम पर बिजी हो जाते हैं, वो घर जाकर पबजी पर बिजी हो जाते हैं, वो घर जाकर टिकटॉक पर बिजी हो जाते हैं। बहुत कम बंदे होते हैं जो प्रैक्टिस करते हैं, बहुत कम। देर आर वेरी फ्यू इंडिविजुअल्स हु प्रैक्टिस एट होम। यहाँ कुछ डॉक्टर्स भी होंगे, उन्हें 10-10, 15-15 साल लगे हैं डॉक्टर बनने के लिए। आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ देयर स्कूलिंग दे स्पेंड अबाउट 10-15 ईयर्स टू रिसीव द सर्टिफिकेट। अब ये 15 साल के बाद उनको जाकर पूछे कि डॉक्टर साहब आप क्या कर रहे हो, तो वो डॉक्टर कहेगा मैं प्रैक्टिस कर रहा हूँ, जो इतनी मोटी मोटी किताबें मैंने पढ़ी है ना उसकी प्रैक्टिस चल रही है, आई एम प्रैक्टिसिंग दीज डेज। इसीलिए एक सेइंग मशहूर है ना, प्रैक्टिस मेक्स अ मैन परफेक्ट। तो यहां बच्चे आज के इस दौर के, इस सोशल मीडिया के जमाने के बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते हैं। एक तो टीचर को देखते नहीं, देखते हैं तो सुनते नहीं, सुनते हैं तो समझते नहीं, देख भी रहे, सुन भी रहे, समझ भी रहे, लेकिन प्रैक्टिस नहीं करते हैं। ये बहुत जरूरी है प्रैक्टिस करना, घर पर कुछ वक्त निकालना। अब ये जो करने वाले होते हैं ना, 40 बच्चों में बमुश्किल 5 से 10 बच्चे होते हैं जो ये चार चीजें करते हैं। वो जो चार चीजें कर रहे हैं ना, जो देख रहे हैं, जो सुन रहे हैं, जो समझ रहे हैं, जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो भी एक मिस्टेक करते हैं, वो उनका भी एक्सीडेंट होता है। वो क्या? वो अपने नॉलेज को शेयर नहीं करते दूसरों के साथ में। दे आर वेरी सेल्फिश स्टूडेंट्स, दे आर वेरी मीन स्टूडेंट्स, दे आर वेरी स्टिंजी स्टूडेंट्स। बड़े कंजूस और बखील लोग होते हैं, अपना इल्म नहीं बांटते हैं। चैरिटी जब कोई 1 करोड़ रुपए देता है तो टॉक ऑफ द टाउन हो जाता है, उसने 1 करोड़ डोनेशन दिया है। लेकिन एक्सपर्ट्स कहते हैं इंपार्टिंग एजुकेशन इज वन ऑफ द बेस्ट फॉर्म्स ऑफ चैरिटी। जब आप अपने नॉलेज को शेयर करते हो तो आपके नॉलेज में इजाफा और पुख्तगी आ जाती है, उसमें जबरदस्त पुख्तगी आ जाती है, यू गो इन टू द प्रोफंडिटी ऑफ द सब्जेक्ट। बहुत कम बच्चे होते हैं जो अपने नॉलेज को शेयर करते हैं, हेल्प करते हैं, दूसरों को सिखाते हैं। अब इतनी सारी चीजें क्या आप करते हो कि रोजाना अपनी नजर टीचर पर ही रखे, सुने टीचर को ही, किसी और को ना सुने, दिमाग पूरा यूज करें स्कूल में, फिर घर आए तो प्रैक्टिस करें, फिर अपने क्लासमेट्स जिसको आप क्लोज फ्रेंड कहते हो, आपको अगर कोई चीज आती है तो आपके बेस्ट फ्रेंड को भी वो चीज आनी चाहिए। यू शुड बी इनफ जेनरस टू मेक श्योर दैट यूर फ्रेंड्स टू लर्न द थिंग्स व्हाट यू हैव लर्न। बहुत कम बंदे होते हैं जो अपनी नॉलेज दूसरों से शेयर करते हैं। और ये सारी चीजें जो करते हैं उन्हें परफेक्शन आता है। क्या आता है उन्हें? परफेक्शन। परफेक्शन ऐसे नहीं आता प्यारे बच्चों, ये सारी चीजें करने के बाद परफेक्शन आता है। देखना, सुनना, समझना, प्रैक्टिस करना, नॉलेज दूसरों को शेयर करें तो परफेक्शन आता है। ये परफेक्शन लेकर आप अपने घर के बाहर कदम रखोगे, आप गरीब है, आप झोपड़पट्टी में आपकी जिंदगी गुजर रही है, स्लम्स में आप हो, लेकिन ये 5 चीजें कर जो परफेक्शन आपने अचीव किया, ये परफेक्शन के साथ जब आप अपने झोपड़ी से बाहर कदम रखते हो तो एक गिफ्ट खड़ी होती है वहां पर घर के सामने, एक तोहफा नजर आता है। वो जो गिफ्ट है वो मर्सिडीज बेंज नहीं है, एक सवारी आपको नजर आएगी। वो सवारी मर्सिडीज बेंज नहीं है, रेंज रोवर नहीं है, बीएमडब्ल्यू नहीं है, वो सवारी का नाम है कॉन्फिडेंस। उस सवारी का नाम क्या है? कॉन्फिडेंस। और जो भी उस सवारी पर बैठकर सवार होते हैं उसका डेस्टिनेशन है
सक्सेस वो सीधा आपको अपने डेस्टिनेशन पर ले आकर छोड़ता है जिसका नाम है सक्सेस। कामयाब आप होना चाहते हो तो आपको एक सवारी पर सवार होना पड़ेगा। वो सवारी BMW, मर्सिडीज बेंज, रेंज रोवर नहीं है, वो ऑडी नहीं है, वो सवारी का क्या नाम है? कॉन्फिडेंस। तो आज से आप अपने पेरेंट्स को पूछना छोड़ दें कि डैडी मुझे बाइक दिलाई है, डैडी मुझे कार दिलाई है। ये कार ये बाइक से आपको कामयाबी नहीं मिलने वाली है, कसम खुदा की। आपको वो सवारी लेना है जिसका नाम है कॉन्फिडेंस, और उस पर जो भी सवार होता है वो सीधे डेस्टिनेशन पर जाता है, और उस डेस्टिनेशन का नाम है सक्सेस। आपको अगर कामयाब होना चाहते हो तो ये तमाम चीज़ों से गुजरते हुए आपको परफेक्शन अचीव करना है। परफेक्शन अचीव करेंगे तो अल्लाह आपको एक सवारी गिफ्ट देगा, उस सवारी का नाम है कॉन्फिडेंस। इसीलिए दुनिया कहती है कॉन्फिडेंस इज द की टू सक्सेस। आपने सुना कभी ये? प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट, ये सुना आपने? कॉन्फिडेंस इज द की टू सक्सेस। लेकिन मुझे बताएं कि कॉन्फिडेंस कैसे आता है इंसान को? ये तमाम चीजें करने से कॉन्फिडेंस आता है। तो ये जो मिस्टेक्स आज से 20 साल पहले, 30 साल पहले, जो आज 50 साल के हैं, वो जब 20 साल के थे, वो जब 15 साल के थे, वो लोगों ने भी क्लासरूम में ऐसे मिस्टेक्स किए हैं। आज अपने बीवी बच्चों को खिलाने के लिए पैसे नहीं हैं, आज अपने बच्चों की स्कूल में फी देने के लिए पैसे नहीं हैं, आज तड़प रहे हैं वो। क्यों? दे मेड मिस्टेक्स, दे मेट विथ एन एक्सीडेंट इन द पास्ट, जिसका दर्द आज हो रहा है। क्योंकि वो जो एक्सीडेंट्स हुए ना क्लासरूम में, कोई आवाज़ नहीं, कोई ब्लीडिंग नहीं, लेकिन पेन जब आपकी शादी होगी, बच्चे होंगे, बच्चों के ख्वाहिशात होंगे, बच्चों के ड्रीम्स होंगे, डिज़ायर्स होंगे, और व्हेन पेरेंट्स आर नॉट एबल टू फुलफिल देयर ड्रीम्स, देयर इट पिंचेस, देयर यू फील द पेन, वहाँ आपको पेन होगा। आज आप दुनिया को नहीं समझते हैं, लेकिन अगर आपको कामयाब होना है तो आप जो 40 साल में जो बंदे सोच रखते हैं ना, वो सोच आपको आज डेवलप करना है। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, द फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर ऑफ दिस नेशन, व्हेन ही वाज 12 इयर्स ओल्ड ही सेट अप अ लाइब्रेरी एट होम। उस जमाने में किताबें आसानी से मैसर नहीं होती थी, लेकिन आपने अपने घर में बाकायदा एक लाइब्रेरी सेटअप की थी, किताबों से मोहब्बत हो गई थी। तो मुस्तकबिल फ्यूचर में जाकर क्या बने? स्पोर्ट्स मिनिस्टर नहीं बने, एजुकेशन मिनिस्टर बने। क्यों? मोहब्बत किससे थी? किताबों से थी। आपकी मोहब्बत पबजी से है, टिकटॉक से है, इंस्टाग्राम से है, सोशल मीडिया से है, तो आपको कामयाबी नहीं मिलेगी। कुछ पैसे मिल जाएंगे टिकटॉक से, लेकिन जनरेशन्स नहीं बनेंगे इससे। लोग अजीब अजीब हरकतें कर रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, कोई नाच रहा है, कोई कूद रहा है, कोई अजीब हरकतें कर रहा है, उससे पैसे तो मिल रहे हैं। याद रखें, पैसे मिलेंगी लेकिन नस्लें नहीं बनेंगी उससे। नस्लें अगर आपने बनाना है ना, जनरेशन्स आपने अगर बनाना है ना, अपने कैरेक्टर से बनाना, अपने एजुकेशन से बनाना, अपने अचीवमेंट से बनाना, अपने अकॉम्प्लिशमेंट से आपने सबने बनाना है इंशाअल्लाह। ये जो पबजी है, ये जो टिकटॉक है, ये जो इंस्टाग्राम है, ये धोखे की दुनिया है। अल्लाह ने पहले से कह रखा है कि ये जो दुनिया है ये धोखे का घर है, यहाँ डिसेप्शन ही डिसेप्शन है। तो ये तो खुला डिसेप्शन है सोशल मीडिया, बहुत कम इस्तेमाल करें। लोग कहते नहीं, मैं अच्छे चीज़ें देखने के लिए वीडियोस चेक करता हूँ। कसम खुदा की, अच्छे चीज़ की तलाश में 99 गलत चीज़ें देख लेते हो आप। एक अच्छी चीज़ देखने के चक्कर में हम सब लोग 99 गलत चीज़ें देखकर अपने आँखों को इन्वॉल्व कर रहे हैं, गुनाह में डाल रहे हैं हम लोग। जितना हम फ़ोन से दूर रहेंगे उतनी हमें कामयाबी मिलेगी। मैं जब लेक्चर्स देता हूँ तो 8-8 घंटे मेरे लेक्चर्स होते हैं, 8 घंटे मेरे हाथ में फ़ोन नहीं होता है। दुनिया का कोई भी बंदा कॉल कर लें, मेरे रूम में पड़ा हुआ रहता है फ़ोन। आई एम लीस्ट बॉदर अबाउट द वर्ल्ड व्हेन आई हैव माई स्टूडेंट्स इन द क्लास रूम। मेरी दुनिया मेरे स्टूडेंट्स हो जाती है मैं पढ़ाते वक्त में। मुझे कौन कॉल कर रहा है मुझे ज़रा भी परवाह नहीं होती है। आप लोग को भी ऐसा ही होना चाहिए। जब हाथ में किताब हो और आप प्रैक्टिस कर रहे हो अपने घर में, यू शुड बी लीस्ट बॉदर अबाउट योर फ्रेंड्स, यू शुड बी लीस्ट बॉदर अबाउट सोशल मीडिया।
विराट कोहली के हाथ में जब बैट होता है, वो क्रिकेट खेल रहा होता है, क्या उसके जेब में फोन होता है? आंसर मी प्लीज, आर दे अलाउड टू यूज मोबाइल फोन्स व्हाइल दे आर प्लेइंग क्रिकेट? व्हेन यू हैव बुक्स इन योर हैंड्स, देन व्हाई वुड यू हैव फोन्स विथ योर विथ दोज बुक्स? आज ये सबसे बड़ा मसला है. अ डॉग रनिंग आफ्टर टू बोन्स विल गेट नीदर, मेरे उस्ताद कहते थे. अ डॉग रनिंग आफ्टर टू बोन्स विल गेट नीदर, कुछ नहीं मिलता उसको. आप देखें, रोनाल्डो फुटबॉल खेल रहा है, क्या उसके हाथ में कभी फोन होता है? नहीं होता है, 100% इन्वॉल्व्ड है अपने गेम में. उसी तरह जब आपके हाथ में पेन है, जब आपके हाथ में किताबें हैं, एक घंटा पढ़ाई कर रहे हो तो विराट कोहली जैसी पढ़ाई करो, यानी विराट कोहली जैसा खेलता है आप बुक्स के साथ वैसा खेलो, पढ़ाई वैसे करो. आप हाथ में फोन नहीं होना चाहिए, कोई फ्रेंड्स नहीं होना चाहिए, कोई डिस्टर्बेंस नहीं होना चाहिए, टोटल कमिटमेंट, टोटल इन्वॉल्वमेंट. तो फिर इंशाअल्लाह ये मैंगलोर शहर से कई डॉक्टर एपीजे कलाम पैदा होंगे इंशाअल्लाह, कई मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पैदा होंगे इंशाअल्लाह, कई एजुकेटर्स पैदा होंगे इंशाअल्लाह, कई साइंटिस्ट पैदा होंगे इंशाअल्लाह, कई रिनाउंड डॉक्टर्स बनेंगे इंशाअल्लाह, कई क्रिएटिव इनोवेटिव इंजीनियर्स बनेंगे इंशाअल्लाह. आपके पास में जहां है, आप ये जहां को पा सकते हो. यू कैन अचीव वेरी बिग थिंग्स इन योर लाइफ, जस्ट रिमेन फोकस्ड. आप लोग पढ़ाई को थाम ले अपने हाथों में किताबों को, ये आपको उस मुकाम तक ले जाएगी जो बड़े बड़े ऑफिसर्स के साथ बिठा देगी आपको, बड़े बड़े मिनिस्टर्स के साथ बैठने को चांस मिलेगा, बड़े बड़े ऑफिसर्स आपको सलूट करेंगे इंशाअल्लाह. एजुकेशन इंसान को रेपुटेशन दिलवाता है, आपको रेस्पेक्ट मिलती है सोसाइटी में. आप टिकटॉक नाचते हो, आप 10 लाख कमाते हो, लोग हंसेंगे आपको देखकर, अरे चिचोरा जा रहा है, अजीब अजीब वीडियोस बनाता है. आप 10 लाख कमा रहे हो लेकिन कोई आपकी रेस्पेक्ट नहीं है सोसाइटी में. कोई बंदा 25,000 कमाता है, टीचर है, कई बंदों की जिंदगियों को सवार रहा है, पैदल जा रहा है, तो लोग झुक कर सलाम करेंगे, मास्टर जी आदाब, नमस्ते, नमस्कार. क्यों? वो सोसाइटी को डेवलप कर रहा है, वो लोगों की जिंदगियों को सवार रहा है. तो काम ऐसा करो जिससे दूसरों की जिंदगियां सवर जाएं, दूसरों को फायदा पहुंचाए, ऐसी जिंदगी आप सबने जीना है. और प्यारे बच्चों, आप लोग को एक बहुत प्यारा मैसेज मैं देना चाहता हूं. इमेजिन करें, ये वर्ल्ड कप का सीजन है, सब लोग माशाल्लाह एंजॉय कर रहे हैं वर्ल्ड कप को, और इंडिया बहुत ज़बरदस्त खेल रही है, और हम सब चाहते हैं कि इंडिया वर्ल्ड कप जीतें, अपना नाम कंट्री का रोशन करें, और उसी तरह इंडिया आगे भी बढ़ रही है. आप इमेजिन करें, इंडिया वर्ल्ड कप जीतता है, विराट कोहली मैन ऑफ द मैच अवार्ड मिलता है, और विराट कोहली को मैन ऑफ द सीरीज अवार्ड मिलता है, और आप ऑटोग्राफ के लिए जाते हो, यूटी खादर साहब भी मैच बैठकर देख रहे हैं, और आप बोले कि अरे यूटी खादर साहब, स्पीकर साहब, आपके घर के पास में मैं रहता हूँ, थोड़ा विराट कोहली से मिलाइए ना. तो यार आपके लिए बहुत आसान है, कम कम ये यूटी खादर साहब बुलाए विराट कोहली को, बोले कि भाई ही वॉन्ट्स योर ऑटोग्राफ. तो विराट कोहली ने जिस बैट से फाइनल मैच में इंडिया को वर्ल्ड कप जिताया, उस बैट पर ऑटोग्राफ करके अगर आपके हाथ में बैट देते हैं विराट कोहली साहब, तो वो मोमेंट आपके लाइफ में कैसा होगा? अगर कोई यंगस्टर को वो बैट मिल जाता है ना, तो वर्ल्ड कप मिलने पर जितनी खुशी पूरे इंडियंस को होती है ना, आपको उतनी खुशी होगी कि विराट कोहली का बैट मिला है मुझे. रोनाल्डो ने अपने शूज दिए हैं आपको, क्या दिए हैं? शूज दिए हैं. तो आप पागल हो गए कि रोनाल्डो के शूज मुझे मिले, क्योंकि रोनाल्डो ने मुझे गिफ्ट किया है, विराट कोहली ने मुझे टी शर्ट दिया है, अपनी टी शर्ट. आप इतना खुश हो जाते हो. नौजवान बच्चों, वो जो शूज आपके बाप के पास पैसे नहीं थे, मेहनत कर करके, पैसों को जोड़ जोड़ कर आपको जो फर्स्ट पेयर ऑफ शूज आपको जो आपके वालिद ने गिफ्ट किया ना, दोज गिफ्ट यानी दैट पेयर ऑफ शूज इज बिगर देन द शूज गिफ्टेड बाई रोनाल्डो. आपको जो पहला पेन आपके डैडी ने जो दिया है ना, दैट इज बिलियन टाइम्स बिगर देन द बैट गिफ्टेड बाय विराट कोहली. जो विराट कोहली ने अपना बैट आपको दिया, आपके डैडी के मेहनत के पैसों से
जो पेन खरीद के डैडी ने आपको दिया बेटा, ये देखो पेन, जिंदगी सवारना तो हिस्सा, ये देखो किताब, जिंदगी सवारना हिस्से, ये देखो बेटा स्कूल बैग में गिफ्ट दे रहा हूं आपको, इससे बड़े गिफ्ट्स आपको इस जहां में कोई नहीं दे सकता है। आपको कोई बिलियन रुपीस भी दे सकता है, आपको कोई घर दे सकता है, आपको कोई बहुत बड़ा गार्डन दे सकता है, लेकिन जब आप छोटे थे, वालिद के पास पैसे नहीं थे, मेहनत कर करके पैसे जोड़ जोड़ कर जो शूज आपको गिफ्ट दिए हैं, जो स्कूल का बैग आपको गिफ्ट दिए हैं, जो पेन आपको गिफ्ट दिए हैं, ये प्राइसलेस गिफ्ट्स हैं, इसका रिटर्न आपने देना है। वादा करें आज इस ऑडिटोरियम में कि मैं इसका रिटर्न मेरे पेरेंट्स को दूंगा, और अल्लाह से दुआ करें कि या अल्लाह मेरे सर पर मेरे वालिदैन का साया तादेर कायम फरमा, लंबी जिंदगी दे मेरे वालिदैन को, मैं कुछ बड़ा करके मेरे पेरेंट्स को गिफ्ट देना चाहता हूँ। मेरे पेरेंट्स ने मुझे प्राइसलेस गिफ्ट्स दिए थे कुछ साल पहले जब मैं छोटा था। वो प्राइसलेस गिफ्ट्स क्या है? आज से फ्यूचर में कभी भी कोई आपसे पूछे आपको जिंदगी में बेस्ट गिफ्ट क्या मिला है, तो आपने क्या जवाब दोगे? When I was a kid, my dad gifted me a pen. My dad gifted me a school bag. My dad gifted me a pair of shoes. My dad gifted me a school uniform. Those are the priceless gifts. पूरी दुनिया में बिकने वाले चीजों को बेच दें और तराजू के एक पल्ले में रख दें, और आपके अब्बू की मेहनत की कमाई से जो आपको गिफ्ट्स मिले हैं ना, पेन, बैग, यूनिफॉर्म, बुक्स, उसका मुकाबला नहीं कर सकते हैं। ऐसी मेहनत करके वालिदैन ने आपको गिफ्ट दिए हैं। एक विराट कोहली का बैट मिल जाता है तो आप बड़े खुश हो जाते हो। विराट कोहली का बैट लेकर आप पूरी दुनिया को दिखाओगे, इंस्टाग्राम पे डालोगे, सोशल मीडिया पे डालोगे कि देखो दुनिया वालों, विराट कोहली ने मुझे गिफ्ट दिया है। स्कूल की फी हर महीना आपके डैडी बांधते हैं। क्या कभी इंस्टाग्राम में आपने डाला डैडी की फोटो कि माय फादर हैज पेड माय स्कूल फी दिस मंथ? कोई किया ऐसा? कोई नहीं किया। यू नेवर थैंक्ड योर डैड एवर ऑन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म स्टेटिंग दैट माय डैड हैज पेड द स्कूल डोनेशन दिस ईयर। किसी में जरूरत नहीं है अपने डैडी को थैंक यू बोलने के लिए सोशल मीडिया पर। गिफ्ट लेकर आप थैंक यू बोलते हैं। एक बर्थडे गिफ्ट कोई अगर फ्रेंड देता है, पागल हो जाते हो, खुशी में झूम उठते हो। ऐसे कितने गिफ्ट्स आपके डैडी आपको देते हैं, आपकी माँ रोजाना मेहनत करके आपको खिलाती है। एक फ्रेंड आपको होटल लेकर जाता है ट्रीट देने के लिए, जिंदगी भर याद रह जाती है आपको। सो एंड सो फ्रेंड ऑन सो एंड सो डेट दे गिव अ वंडरफुल ट्रीट टू ऑल ऑफ अस एंड इट रिमेन्स एवर इन योर लाइफ। हमेशा याद रखते हो आप। लेकिन वो माँ जो रोजाना मेहनत करती है, जिसकी कोई छुट्टी नहीं होती है, सारे इंस्टीट्यूशंस के छुट्टियां हैं पूरी दुनिया में, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी हॉलीडेज फेस्टिवल के दिन बंद हो जाता है, स्कूल्स फेस्टिवल्स के दिन बंद हो जाते हैं, कॉलेजेस फेस्टिवल्स के दिन बंद हो जाते हैं, यूनिवर्सिटीज फेस्टिवल्स के दिन बंद हो जाते हैं, ऑफिसेस फेस्टिवल्स के दिन बंद हो जाते हैं, पूरी दुनिया को फेस्टिवल्स में छुट्टी मिलती है, सिर्फ एक को छुट्टी नहीं मिलती है इस दुनिया में, और वो है माँ। फेस्टिवल्स के दिन ज्यादा काम करना होता है माँ को, ज्यादा मehnat करना होता है माँ को, नए नए चीजें बनाना होता है माँ को। बाप एंजॉय कर रहा है, फादर एंजॉय कर रहा है, बच्चे एंजॉय कर रहे हैं, लेकिन माँ किचन में जाकर और ज्यादा देर मेहनत कर रही है, और उसको हमने आज तक एक दफा थैंक यू नहीं कहा, एक दफा नहीं पूछा माँ आप मेरे लिए रोजाना इतना मेहनत करती है, मैं ऐसा क्या गिफ्ट दूं जो आप हमेशा खुश रहें लेकर। तो वो बताए माँ क्या बोलेगी? बेटा पढ़ाई अच्छी करना, नाम रोशन करना, मेहनत करना, अच्छी जॉब हासिल करना, पोस्ट ग्रेजुएशन करना, यही गोल होता है। लेकिन मैं हैरान हूँ, मैं परेशान हूँ, 7th स्टैंडर्ड के बच्चे मेरे पास आते हैं, माएँ रो रही हैं, दे आर गेटिंग अडिक्टेड टू ड्रग्स। 7वीं जमात का बच्चा 10-10 सिगरेट पी रहा है, एक माँ आकर दहाड़े मारते हुए रो रही है मेरे पास में। उसका चेहरा देखा मैं, इतना इनोसेंट फेस है, इतना इनोसेंट फेस है, मैं कहूँगा कि आप लोग देखेंगे तो उस बच्चे को कहेंगे
कि इतना इनोसेंट फेस आपने कभी जिंदगी में नहीं देखा है, और वो रात में एक एक बजे घर आता है और माँ को डराता है। बाप नहीं है, बाप सऊदी अरेबिया में है, माँ पर हावी हो जा रहे हैं बच्चे, बच्चे हेवी खाकर मोटे ताजे हो रहे हैं और माँ पर चढ़ जा रहे हैं। एक ऐसा ही स्टूडेंट का वाकिया सऊदी अरेबिया में, डैड है और लड़की 13 ईयर्स की है, माँ के सीने पर बैठकर छुरी लेकर, अगर फोन आप नहीं देती हो मुझे मैं गला काट दूंगी आपके, और मार मार के माँ की गर्दन को ऐसा टेढ़ी कर दी है। मेट्रोपोलिस होटल में मेरे वर्कशॉप्स होते हैं, ऐसी गर्दन लेकर माँ आ रही है, सर मेरी बच्ची की जिंदगी खराब हो गई है, उसको ठीक करो। मैंने पूछा आपको क्या हुआ, रोते हुए बता रही है कि नहीं मेरी बेटी ने मारा है मुझे। इसके लिए आप पैदा हुए, जिसके लिए दिन रात मेहनत करते हैं आपके पेरेंट्स, और आप अपने पेरेंट्स को मारते हो, गाली देते हो। मैं ताजुब करता हूँ 7th स्टैंडर्ड के बच्चे ड्रग्स में एडिक्ट हो रहे हैं। याद रखें, आप कुछ भी हो जाएं, रिकवरी होने के चांसेस हैं। आप पढ़ाई में अच्छे नहीं हैं, अच्छे टीचर मिल जाए तो आपकी मैथ अच्छी हो जाएगी, आपकी साइंस अच्छी हो जाएगी, आपकी ग्रामर अच्छी हो जाएगी। लेकिन आप सोशल मीडिया पर आपका एडिक्शन है, देर इज ए चांस, उस एडिक्शन से आप बच सकते हैं। आपको क्रिकेट की दीवानगी है, कोई एक अच्छा मोटिवेशनल स्पीकर मिल जाए, या फिर कोई मेंटर मिल जाए, या फिर कोई आलिम दीन मिल जाए, तो आपको जिना से बचा सकते हैं, आपको एडिक्शन से बचाया जा सकता है। लेकिन ड्रग्स एक ऐसी चीज है, वापस नहीं आ सकते, एक दफा आप गए पूरी जिंदगी आपकी तबाह हो गई है, पूरी जिंदगी। और हर माँ हर बाप यही समझता है और यही समझते हैं कि मेरे बच्चे इनोसेंट हैं। कभी अपने बच्चों को इनोसेंट ना समझें। अल्लाह ने दो आंख दिए हैं, एक आंख से मोहब्बत करें अपने बच्चों को, दूसरी आंख बिल्कुल शक की नजर से रखना कि कहीं मेरा बच्चा खराब तो नहीं हो रहा है। और अगर आपका लड़का कह रहा है कि मॉम डोंट यू हैव कॉन्फिडेंस इन मी, डू आई एवर डू सच थिंग्स, ऐसा सवाल अगर कर रहा है तो आपने जवाब देना है कि बेटा मुझे आप पर पूरा कॉन्फिडेंस है, बेटी आप पर मुझे पूरा कॉन्फिडेंस है, लेकिन आपके एज पर मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, माहौल पर मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, इस जमाने पर मुझे कॉन्फिडेंस नहीं है, ये जमाना आपको तबाह कर देगा, ये जो सोशल मीडिया एज है ये चीज आपको तबाह कर देगी। आपने नजर रखना है, आप मेहनत कर रहे हो अपने बच्चों के लिए, लेकिन आपकी नजर अपने बच्चों पर नहीं है कि कौन से बच्चों के साथ आपके बच्चे का उठना बैठना है, इस पर डिपेंड करता है। एक बंदा 10th क्लियर किया, 11th में उसका एडमिशन हुआ है, या 12th क्लियर किया है एंड ही इज एडमिटेड टू अ यूनिवर्सिटी और ये कॉलेज में एडमिशन लिया है, तो नए दोस्त बनाता है वहां पर। 10th के बाद कॉलेज में जाता है, स्कूल यूनिफॉर्म हट जाता है और कलर ड्रेसेस पर आते हैं और साइकिल से बाइक पर आते हैं, और वो बाइक पर जब कॉलेज को जाते हैं तो वहाँ पर पहले जो 3 दिन 5 दिन होते हैं ना, 40 बच्चे बैठे हुए होते हैं क्लासरूम में, वो 40 बच्चों में आपका बच्चा दोस्ती सिर्फ 3 या 5 बच्चों से ही करेगा, पूरे 40 बच्चों से नहीं करेगा दोस्ती, सिर्फ 3 या 5 बच्चों से करेगा। अनफॉर्चुनेटली अगर वो 3 बच्चे ड्रग एडिक्टेड हैं, लड़कियों के पीछे भागने वाले हैं, सिगरेट पीने वाले हैं, मूवीज देखने वाले हैं, जिना करने वाले हैं, तो आपका बच्चा ना चाहते हुए भी जानी बन जाएगा, ड्रग एडिक्ट बन जाएगा, गुनहगार बन जाएगा। आपका बच्चा किसके साथ उठ रहा बैठ रहा है, इस पर डिपेंड करता है कि नेक्स्ट आपके 40 साल 50 साल कैसे होने वाले हैं। जो भी 15 साल के बच्चे बच्चियां यहां पर हैं, आपके 3 फ्रेंड्स को मेरे पास ले आइए, आपके नेक्स्ट 50 ईयर्स कैसे होने वाले हैं मेरे एक्सपीरियंस से मैं आपको बता सकता हूं। सिर्फ आपके 3 फ्रेंड्स मेरे पास ले आइए, मैं 1 घंटा उनसे इंटरेक्ट करूंगा, बात करूंगा, क्वेश्चंस पूछूंगा, उनका सोशल मीडिया अकाउंट चेक करूंगा, जाकर उनकी पास्ट को जानने की कोशिश करूंगा,
और बताऊंगा कि आपका फ्यूचर कैसे होने वाला है। आप किसके साथ उठते बैठते हो, इट इज द जॉब ऑफ पेरेंट्स टू इंक्वायर अबाउट दिस मैटर। आप स्कूल की फी दे रहे हो, मेहनत कर रहे हो, लेकिन आपका लड़का आपकी लड़की किसके साथ उठ रही है, किसके साथ रोजाना उनका उठना बैठना होता है। यू नीड टू कीप एन आई ऑन देम। आप लोग को नजर रखना है इन चीजों पर, तभी जाकर आपके बच्चे गुनाहों से बचेंगे। आपका बच्चा डॉक्टर बन गया लेकिन ड्रग अडिक्ट है, इंजीनियर बन गया लेकिन ड्रग अडिक्ट है, फोन मूवीज एडिक्शन आ गया है उसमें, तो डॉक्टर बनना बेकार, इंजीनियर बनना बेकार, आईएएस ऑफिसर बनना बेकार, जिंदगी जहन्नुम जैसी हो जाएगी। सर्टिफिकेट्स तो रहेंगे बिकॉज ऑफ इंटेलिजेंस एंड एवरीथिंग, लेकिन कैरेक्टर लूज रहने की वजह से पूरी जिंदगी आपकी तबाह हो जाएगी। इसीलिए तमाम चीजों से आप रिकवर कर सकते हो। लिसन टू माई वर्ड्स वेरी अटेंटिवली। तमाम एडिक्शन से आप बाहर आ सकते हो, ओवरकम कर सकते हो, एक्सेप्ट ड्रग एडिक्शन। इसमें जो इन्वॉल्व हो जाता है फिर कम बैक नहीं करेगा, पूरा उसकी करियर तबाह हो जाएगी, पूरा करियर उसका तबाह हो जाएगा। When I was working for a hospital as a pharmacist, I had a colleague. He used to smoke about 30 to 40 cigarettes every day. 30 से 40 सिगरेट पिया करता था, दुबला सा था, पतला सा था, रोजाना खांसते हुए जिंदगी गुजारता था। उसको लड़की पैदा हुई है और वो लंग्स उसके इन्फेक्टेड थे। गोया बाप ने सिगरेट पी पी कर अपने लंग्स को तबाह किया, और उसका असर किस पर पैदा हो रहा है, बच्चों पर हो रहा है, बच्चे कमजोर पैदा हो रहे हैं। तो बाप ने ऐसे बच्चों को जना है जो जिंदगी भर ट्रबल्स में ही रहेंगे बच्चे, क्यों हरकतें ऐसे किए हैं। तो आप सब नौजवानों से मैं देख रहा हूं, बिलखसूस इंडिया के 20 स्टेट्स से मेरे वर्कशॉप में आते हैं, एक एक महीना रहते हैं होटल में, उसमें 200 बच्चों में 10 बच्चे ड्रग अडिक्ट होते हैं, और वो 10 ड्रग अडिक्ट बच्चों में 5 बच्चे यूटी खादर साहब कर्नाटका से आते हैं, 5 बच्चे कर्नाटका से आते हैं। यानी इस स्टेट में बहुत बच्चे इन्वॉल्व्ड है ड्रग्स में। ये सिर्फ पेरेंट्स की जिम्मेदारी नहीं है, ये जिम्मेदारी पुलिस की भी है, ये जिम्मेदारी पॉलिटिशियंस की भी है, और ये पॉलिटिशियंस और पुलिस से बड़ी जिम्मेदारी पेरेंट्स की और इस्लामिक स्कॉलर्स की है। ये लोग की भी जिम्मेदारी है कि ये लोग यंगस्टर्स और स्कूल गोइंग कॉलेज गोइंग बच्चों से मिलें, बात करें, मोटिवेट करें, तब जाकर ये माशरे में सुधार आ सकता है। सिर्फ पेरेंट्स के परेशान होने से माशरे में कभी सुधार नहीं आ सकता है। ये जो कंसर्न है, इट्स ए बिग चैलेंज टुडे, बहुत बड़ा चैलेंज है, और इस चैलेंज से अगर आपने बचना है तो सब ने एज ए टीम काम करना है, वरना जिंदगियां तबाह होने वाली है। ये फ्यूचर को हमने अगर बचाना है तो इसमें पेरेंट्स का इन्वॉल्वमेंट है, पुलिस का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, पॉलिटिशियंस का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, स्कॉलर्स का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए। मैं पूरे दावे के साथ इस प्लेटफॉर्म के जरिए से मैं कहता हूं, अगर पेरेंट्स, पुलिस, पॉलिटिशियंस एंड स्कॉलर्स, ये लोग महीना एक दफा मीटिंग करें और इस पर काम करें, तो कोई लड़का इंडिया में ड्रग अडिक्ट नहीं होगा इंशाअल्लाह। ये एक ऐसी बीमारी है, पैसे भी खर्चा हो रहे हैं, सेहत भी तबाह हो रही है, और पेरेंट्स भी परेशान हो रहे हैं। तो यहां जो मेरा लेक्चर सुनने आए हैं, जितने भी पेरेंट्स हैं, और HIF इंडिया को मैं रिक्वेस्ट करता हूं, ये बहुत बड़ा चैलेंज है, इस चैलेंज को ओवरकम करने के लिए एक ऑर्गेनाइजेशन नहीं कर सकता है। यू नीड टू सीक सपोर्ट, यू नीड टू सीक हेल्प फ्रॉम पुलिस, फ्रॉम पॉलिटिशियंस, फ्रॉम स्कॉलर्स, फ्रॉम सोशल एक्टिविस्ट एंड फ्रॉम वेरी गुड इंडिविजुअल्स इंशाअल्लाह। और हम वादा करते हैं हम लोग मेहनत करेंगे इस पर, और नौजवान बच्चों की जिंदगियों को हम बचाएंगे इंशाअल्लाह। और स्किल्स का ज़माना है, अगर आप स्किल्स सीखेंगे वहाँ पर, तो फिर सैलरीज देखें आप कहाँ से कहाँ तक जाती है। टीचर की सैलरी क्या हो सकती है एवरेज तौर पर, बताएं मुझे कोई,
एक टीचर की सैलरी कितनी हो सकती है? हैदराबाद में एक टीचर है, मैथ पढ़ाता है, उसका पैकेज है 1.5 करोड़ पर एनम, एक साल में 1.5 करोड़ कमाता है, पढ़ाता क्या है? मैथमेटिक्स। उसका ए प्लस बी होल स्क्वायर, और जो टीचर 3,000 रुपये लेकर मैथमेटिक्स पढ़ा रहा है उसका ए प्लस बी होल स्क्वायर में कोई फर्क है? कोई फर्क नहीं है, वो भी मैथ पढ़ा रहा है, ये भी मैथ पढ़ा रहा है, उसने भी बीएड किया है, इसने भी बीएड किया है, वो 1.5 करोड़ उसका पैकेज है, और इस बेचारे की सैलरी 15,000 है, 25,000 है, क्यों? उसमें क्रिएटिविटी नहीं है, मेथडोलॉजी नहीं है, और एक कोर्स उसने ऐसा डिज़ाइन नहीं किया है, मेथड ऐसा डेवलप नहीं किया कि वो बच्चों को रिजल्ट ओरिएंटेड बना दें अपने कोर्स को। ऐसे कई टीचर्स हैं, टीचिंग लाइन में भी आप आ सकते हैं, जस्ट डॉक्टर्स इंजीनियर्स बनने के लिए आप नहीं आए, इस माशरे को, इंडिया को सुपर पावर बनाना है तो इंडियंस को पावरफुल बनाना पड़ेगा। इंडियंस को पावरफुल कोई डॉक्टर कोई इंजीनियर नहीं बनाता है, इंडियंस को पावरफुल अगर कोई बना सकते हैं तो वो टीचर्स ही बनाते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में भेजा गया और आपने कहा मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया, मुझे टीचर बनाकर भेजा गया, ऑफकोर्स प्रॉफिट है, नबी है, लेकिन बता रहे हैं कि मुझे टीचर बनाकर भेजा गया। रेवोल्यूशन हमने ले आना है, सुपर पावर हमने बनाना है, तो पहले कंट्री को सुपर पावर बनाने से पहले हमने इंडिविजुअल्स को पावरफुल बनाना है। इंडिविजुअल्स को पावरफुल बनाने के लिए बहुत से टीचर्स की ज़रूरत है, बहुत से मेंटर्स की ज़रूरत है, बहुत से स्कॉलर्स की ज़रूरत है, तो आपने कदम आगे बढ़ाना है। अच्छे टीचर्स की ज़रूरत है, इसमें बहुत पैसा भी है, आप इसमें रेपुटेशन भी है, इसमें रिकग्निशन भी है, इसमें इंसेंटिव्स भी है। कब है? अगर सब्जेक्ट पर कमांड है आप में तो आप इंशाल्लाह बुलंदियों पर जा सकते हैं। एक आखिरी मैसेज मैं आप सब लोग को देना चाहता हूँ, ये बात सुनकर सब लोग जाएं। आपने अपने करियर को बनाना है, 10th क्लास में हो आप, 10th ग्रेड पढ़ रहे हो, आप बहुत सारे लोगों को सवाल करते हो, करियर काउंसलर्स को, कि मुझे फ्यूचर में क्या बनना चाहिए, तो ये 5 प्रिंसिपल्स मेरे पास में है, 4 और 5 गौर से सुने। आपने अपने करियर को अगर संवारना है ना, आपने कुछ प्रोफेशन को चुनना है, तो सबसे पहले देखें क्या आप में उस चीज़ को लेकर पैशन है कि नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने टीचर बना गवर्नमेंट जॉब छोड़कर, क्यों? क्योंकि टीचिंग में मुझे पैशन था, पैशन है, और इंशाल्लाह पैशन रहेगा। जिस दिन मुझे पता चल जाए कि पढ़ाते वक्त में मैं बोर फील कर रहा हूँ, इंशाल्लाह दैट वुड बी द फाइनल डे ऑफ माई टीचिंग करियर। बोर फील करते हुए मैं कभी नहीं पढ़ा सकता, मुझे पढ़ाने में बेहद मज़ा आना चाहिए। जैसा रोनाल्डो को फुटबॉल खेलते हुए मज़ा आता है, विराट कोहली को क्रिकेट खेलते हुए मज़ा आता है, और कुछ बच्चों को टिकटॉक में वीडियोस बनाते हुए मज़ा आता है ना, वैसा आपने कोई भी प्रोफेशन चुनना है, आप वो क्या चुनोगे दैट इज़ योर चॉइस। मैं नहीं बताऊंगा आपको कि आपने ये चुनना है, ये चुनना है, ये चुनना है, लेकिन सबसे पहली चीज़ आपने क्या देखना है कि क्या आपका पैशन है उसमें। पैशन किसको कहते हैं? मज़ा आना है। 24 आवर्स भी अगर काम कर रहे हो तो मज़ा आना चाहिए। लेबर जो होता है ना, 8 घंटे काम करता है, 4 घंटे के बाद से ही शुरू हो जाता है घड़ी देखना, और कितने घंटे, और कितने घंटे, और कितने घंटे, और जिसका पैशन होता है वो कभी घड़ी नहीं देखता है। मेरे पास कोई घड़ी नहीं है, ये टीचर के पास ना घड़ी ना छड़ी। मेरे जिंदगी में 3 लाख बच्चों को पढ़ाया, मेरा रब गवाह है, मैंने कभी इन हाथ से एक स्टूडेंट को भी नहीं मारा आज तक, एक भी स्टूडेंट को मैंने नहीं मारा, ना हाथ में छड़ी ना हाथ में घड़ी। पैशन लेकर क्लासरूम में दाखिल होता हूं। तो आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, इंजीनियर बनना चाहते हैं, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, सिंगर बनना चाहते हैं, डांसर बनना चाहते हैं, क्रिकेटर बनना चाहते हैं, फुटबॉलर बनना चाहते हैं, रोडी शीटर बनना चाहते हैं, किलर बनना चाहते हैं,
पैशन है नहीं है, पहले आपने देखना उसमें मुझे मजा आ रहा है नहीं है करने में, मजा आ रहा है गो हैड आगे बढ़ो। दूसरी चीज, क्या इसमें पैसा है या नहीं है, क्योंकि 5,000 में जो घर चलता वो जमाना चला गया, 50,000 जो कमाते हैं मेरी नजर में आज वो बिलो एवरेज है, इतनी महंगाई हो गई है। अगर कोई 50,000 भी कमाता है ना, मेरी नजर में वो बिलो एवरेज घर है। इतने चैलेंजेस आए हुए हैं, पैसा होना बहुत जरूरी है। जो भी प्रोफेशन है, चॉइस इज योर्स, मैं नहीं बताऊंगा। पहला क्या होना चाहिए, एंसर मी लाउडली प्लीज, पैशन होना चाहिए। दूसरा, उस फील्ड में, उस करियर में, उस प्रोफेशन में क्या होना चाहिए, पैसा बहुत होना चाहिए, हलाल का हो और बेहतर है। तीसरी जो चीज है, फायदा सिर्फ आपका नहीं होना चाहिए, फायदा लार्ज स्केल पर अवाम का होना चाहिए। यह तीसरा प्रिंसिपल है। जो भी लाइफ में करोगे आप, चॉइस इज यूर्स, मैं नहीं कहूंगा कि ये चीज करिए, ये बनिए, ये बनिए, ये बनिए। क्या आपका पैशन है उसमें, क्या पैसा है उस फील्ड में, क्या वो करने से दूसरों को लार्ज स्केल में प्रॉफिट हो रहा है, गो अहेड आगे बढ़िए। चौथा, लास्ट, वेरी इंपॉर्टेंट वन, पैशन भी है, पैसा भी है, अवाम का लार्ज स्केल पर फायदा भी है, मैं सिंगर बनना चाहता हूं। तीनों क्वेश्चंस पर आपका आंसर यस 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 है, गो अहेड देन। आप डांसर बनना चाहते हैं, पैशन है, गो अहेड। पैसा है, यस गो अहेड। लोगों का फायदा हो रहा है, हाँ बहुत से लोगों को जॉब दे रहे हो आप, गो अहेड। लेकिन चौथा सवाल करें, क्या इस काम से मेरा रब राजी है, मेरा अल्लाह राजी है। इफ यू गेट द नो आंसर, देन डिलीट इट, छोड़ दें, लात मारे उन तमाम तीन चीजों को। आपका रब का राजी होना भी बहुत जरूरी है, पैशन भी होना है, पैसा भी होना है, लार्ज स्केल में इंसानों को फायदा भी होना है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली उस काम से रब भी राजी होना है। पूरी दुनिया को फायदा पहुंच रहा है आपके काम से, और आपका रब राजी नहीं है उस काम से, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है उसको, तो मारो लात उसको, छोड़ दो उस दुनिया को, बिलेनियर भी है, टर्न ए ब्लाइंड आई टू दैट, दूर हो जाओ उस जहां से, दूर हो जाओ ऐसे चीजों से, नेक इंसान बनो, हलाल की कमाई आपने कमाना है, बिलेनियर बने आप। लेकिन देखें कि इस काम में आपका रब राजी है नहीं, रब को राजी करते हुए आपने आगे बढ़ना है इंशाअल्लाह, तो आप बहुत आगे चलोगे। यहाँ जितने भी स्टूडेंट्स आए हैं, पेरेंट्स आए हुए हैं, इतनी देर, चूंकि मेरे पास घड़ी नहीं, पता ही नहीं चलता है क्या बज रहे हैं टाइम, 7 बज रहे हैं, 8 बज रहे हैं, 9 बज रहे हैं, 9:10, हाँ 9 बजे तक शायद यहाँ बताया गया है, और मैंने 10 मिनट आपके ज़्यादा लिए हैं। जो भी पॉइंट्स मैंने रखे हैं उसको आप लोग लिख लें आज घर में जाकर, व्हाट इज योर टेक होम, यहां से आप क्या लेकर जा रहे हो, ये तमाम चीजों को लेकर आप डिस्कस करें अपने मम्मा से, अपने डैडी से, अपने फ्रेंड से, कि एक लेक्चर हमने HIF इंडिया के जानिब से हमने एक लेक्चर सुना है, और लेक्चर में ये प्यारी बातें सर ने बताई थी कि विराट कोहली खेलते वक्त में उसके हाथ में फोन नहीं होता है, और हम पढ़ाई कर रहे हो, हमारे हाथ में फोन है, इसका मतलब अपना करियर कोलैप्स, अपना करियर पूरा तबाह हो गया है। तो अपने करियर को अगर आपने बनाना है, याद रखें मेहनत की जरूरत है, फोकस की जरूरत है। दिस इज नॉट माय लास्ट विजिट टू दिस ब्यूटीफुल सिटी, इंशाल्लाह आई कीप कमिंग एंड आई कीप डिलीवरिंग टॉक्स ऑन डिफरेंट टॉपिक्स इंशाल्लाह, एंड आई एम ट्रूली थैंकफुल to all wonderful students and their parents and the very responsible citizens, residents of this beautiful city, and the great trustees, visionary trustees of HIF India, and one of my mentors, Ashraf Sahab, and the very dynamic personality of this beautiful city, who has, mashallah, created a history by becoming the honorable speaker of
द कर्नाटका असेंबली लेजिस्लेटिव असेंबली माशाल्लाह सबको मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और ज़बान में हड्डी नहीं होती ये कहते हैं, जब टीचर या स्पीकर बोलता है तो बहुत से गलतियाँ होती हैं, मैं अल्लाह से तौबा करता हूँ और आप सब लोग को मेरी बातों से कोई तकलीफ़ हुई है कुछ बातों से तो आप मुझे माफ़ करें। मेरा इंटेंशन बच्चों को पेरेंट्स से जोड़ना होता है, बच्चों को रब से जोड़ना होता है, बच्चों को करियर से जोड़ना होता है और बच्चों को देश से जोड़ना होता है। ये चार चीज़ों से पर मैं काम करता हूँ कि आप पेरेंट्स के करीब हो जाएं, टीचर्स के करीब हो जाएं, अपने कैरेक्टर को डेवलप करें, फिर इंशाल्लाह आप भी एक दिन इस हॉल में आओगे यूटी खादर साहब की तरह और सब लोग खड़े होकर स्टैंडिंग ओवेशन देंगे इंशाल्लाह। एक दिन आएगा आपको यूटी खादर साहब गार्लैंड करेंगे और सल्यूट करेंगे कि दिस सन ऑफ दिस पर्टिकुलर सिटी हैज़ डन वंडर्स इंशाल्लाह। आई प्रे टू अल्लाह सुबहान व तआला फॉर योर सक्सेस। अल्लाह तमाम बच्चों को ड्रग से हिफाजत फरमाएं और खूब इल्म से नवाजें। थैंक यू सो वेरी मच एंड हैव अ वंडरफुल लाइफ अहेड। जज़ाकुमुल्लाह।